ଆଜି ଆମେ ଡିସକସ୍ କରିବା ଡେ ଥ୍ରୀ ଆମେ ଅଛେ ଡେ ଥ୍ରୀ ରେ ସୋ ତମର ଟପିକ ଥିଲା କ'ଣ ନା ଗୁପ୍ତ ଏଜ୍ କୁ ଆମେ ପଢିବାର ଥିଲା ଗୁପ୍ତ ଏଜ୍ କୁ ଆମେ ପଢିବା ଫାର୍ଷ୍ଟ ଚାପ୍ଟର ନମ୍ବର 8 ଆଉ ଚାପ୍ଟର ନମ୍ବର 9 ହେଲା କ'ଣ ନା ରେଷ୍ଟ ପାର୍ଟ ଯୋଉ ରହିଛି ଇୟରଲି ମିଡିଏଭାଲ ଇଣ୍ଡିଆ ଯୋଉ ଆମେ କହୁଛେ ମିଡିଏଭାଲ ଇଣ୍ଡିଆ ଆମେ ନେକ୍ସଟ ପାର୍ଟ ରେ ଯେତେବେଳେ ପଢିବା ତା ପୂର୍ବରୁ ଯୋଉ ପାର୍ଟ ଅଛି ତାକୁ ଆମେ ଡିସକସ୍ କରିବା ସୋ ଲାଷ୍ଟ କ୍ଲାସ ଆମେ ଯେତେବେଳେ ପଢିଥିଲେ ତମର ମନେ ଥିବ କୋଉ କୋଉ ପାର୍ଟକୁ ଆମେ ପଢିଥିଲେ ନା ପଲିଟିକାଲ ଯୋଉ ଆମେ ଯେତେବେଳେ ପଢିଥିଲେ କ'ଣ ମୌରିଆନ ଏଜ୍ ତାପରେ ପୋଷ୍ଟ ମୌରିଆନ ଏଜ୍ ପୋଷ୍ଟ ମୌରିଆନ ଏଜ୍ ରେ ବେସିକାଲି ଆମେ ବହୁତ ସାରା ଜିନିଷ କଭର କରିଥିଲେ ତାପରେ ମୁଁ ତମକୁ କହିଥିଲି ସାତବାହନକୁ ପଢିବ ଆଉ କଳିଙ୍ଗ ପାର୍ଟକୁ ଟିକେ ପଢିବ ସୋ ମୁଁ ହୋପ୍ କରୁଛି ଯେ ତାକୁ ପଢିଥିବ ଯଦି ତମେ ପଢିନ ଏଗେନ୍ ତାକୁ କାଲି ଆମେ ଯେତେବେଳେ ରିଭାଇଜ କରିବା ତାକୁ ଜଷ୍ଟ କଭର କରିବା ଓକେ ତ ଦେଖ ଗୁପ୍ତ ଏଜ୍ ଯେତେବେଳେ ପଢିବ ଗୁପ୍ତ ଏଜ୍ ରେ ଏତିକି ସାରା ଜିନିଷ ତମକୁ ପଢିବା ପାଇଁ ପଡିବ ଗୋଟେ ପେଜ୍ ରେ ଯଦି ଆମେ ରଖିବା ଗୋଟେ ପେଜ୍ ରେ ଗୁପ୍ତ ଏଜ୍ କୁ ଏଇସବୁ ଜିନିଷ ତମେ ଜାଣିବା ପାଇଁ ପଡିବ ସୋ ଗୁପ୍ତ ଏଜ୍ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଦେଖୁଛେ ଦେଖ ଗୁପ୍ତ ଏଜ୍ ଯୋଉ ଅଛି ତାର ପିରିୟଡ ଟାଇମ୍ ପିରିୟଡ ଦେଖ 300 ରୁ 600 CE ମାନେ ପର୍ଟିକୁଲାରଲି ଏକ୍ଜାକ୍ଟ ସେଇ ଟାଇମ୍ ପିରିୟଡ ନୁହଁ ବଟ୍ ସେଇ ଟାଇମ୍ ପିରିୟଡ ରେ ଆମେ ତାକୁ ପଢୁଛେ ଇଭେନ୍ ଗୁପ୍ତ କୋଉ ପାର୍ଟରେ ରହୁଥିଲେ ନଦନ ପାର୍ଟରେ ତ ତାପରେ ଭକଟକ ମାନେ ସଦନ ପାର୍ଟରେ ସୋ ଗୁପ୍ତ ଭକଟକ ସିମିଲାର ସେମ୍ କଣ୍ଟେମ୍ପୋରାରି ଥିଲେ ସେଥିପାଇଁ ଆମେ ତାକୁ ପଢୁଛେ ତ ଆମେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଦେଖିବା ଗୁପ୍ତ ମାନେ କେମିତି ଆସିଲେ ଏମର୍ଜେନ୍ସ ତାଙ୍କର ଏମର୍ଜେନ୍ସ କେମିତି ହେଲା ଗୁପ୍ତ ମାନଙ୍କର ଏମର୍ଜେନ୍ସ ପରେ ସେକେଣ୍ଡରେ ଆମେ ଦେଖିବା ଡିଫରେଣ୍ଟ ଡାଇନେଷ୍ଟି ଗୁପ୍ତ ମାନଙ୍କର ଡାଇନେଷ୍ଟି ମାନଙ୍କୁ ଦେଖିବା ଡାଇନେଷ୍ଟି ମାନେ ଡିଫରେଣ୍ଟ କିଙ୍ଗ ତାର ଫାଉଣ୍ଡର କିଏ ତାର ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କିଙ୍ଗ ସବୁ କିଏ ତାକୁ ନେଇକି ଲାଷ୍ଟ ଇୟର କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ସ ବି ଆସିଥିଲା ନା ନାଇଁ ତାପରେ ଡିଫରେଣ୍ଟ କିଙ୍ଗ ଦେଖିଲା ପରେ ଆମେ ଫର୍ଦର ଦେଖିବା ଭକଟକ ମାନଙ୍କ ବିଷୟରେ ଜାଣିବା ଭକଟକ ଡେକାନ ଯୋଉ ଆମେ କହୁଛେ ସଦର୍ନ ପାର୍ଟରେ ସେ ଭକଟକ ମାନଙ୍କ ବିଷୟରେ ଜାଣିବା ଦେନ୍ ନେକ୍ସଟ ପାର୍ଟରେ ତମର ଭେରିୟସ୍ ପାସେଟ୍ ଅଫ୍ ଗୁପ୍ତ ଏଜ୍ ଗୁପ୍ତ ଏଜ୍ ବା ଗୁପ୍ତ ପିରିୟଡରେ ବହୁତ ସାରା ଜିନିଷ ଆମକୁ ଜାଣିବା ପାଇଁ ପଡିବ ଇଭେନ୍ ତମେ ଦେଖିବ ଏଠି କ'ଣ କ'ଣ ଲେଖା ହେଇଛି ଦେଖ ଫାର୍ଷ୍ଟ ତମେ ଦେଖିବ ତାଙ୍କର ଆଡମିନିଷ୍ଟ୍ରେଟିଭ ମେସିନାରୀ ତାପରେ ତମେ ଦେଖିବ କ'ଣ ନା ତାଙ୍କର ଇକୋନୋମି କେମିତି ଥିଲା ତାଙ୍କର ସୋସାଇଟି କେମିତି ଥିଲା ରିଲିଜିଅନକୁ ନେଇକି କ'ଣ ସବୁ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ହେଇଥିଲା ଲିଟରେଚର ରେ କ'ଣ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ହେଇଥିଲା ସାଇନ୍ସ ଆଣ୍ଡ ଟେକ୍ ରେ କ'ଣ ହେଇଥିଲା ଆଉ ଆର୍ଟ ଆଣ୍ଡ ଆର୍କିଟେକ୍ଚର କ'ଣ ହେଇଥିଲା ସୋ ବହୁତ ସାରା ଜିନିଷକୁ ନେଇକି ତମେ ଯେତେବେଳେ ମାଇଣ୍ଡ ମ୍ୟାପ୍ କରିବ ଯୋଉ ଫର୍ମାଟରେ ମୁଁ ତମମାନଙ୍କୁ ପଢାଉଛି ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ମାଇଣ୍ଡ ମ୍ୟାପ୍ ଏଇଟା ରହିଲା ଗୁପ୍ତ ଏଜ୍ର ସେକେଣ୍ଡ ମାଇଣ୍ଡ ମ୍ୟାପ୍ କରିବ ତମେ ଏଇ ପାର୍ଟକୁ ମାଇଣ୍ଡ ମ୍ୟାପ୍ କରିବ ସୋ ସେକେଣ୍ଡ ମାଇଣ୍ଡ ମ୍ୟାପ୍ କଲା ପରେ ତମେ ଦେଖିବ ଯେ ଏଇ ଯୋଉ ସ୍ମଲ୍ ପାର୍ଟ ଯୋଉ ଅଛି ଅର୍ଗାନାଇଜେସନ୍ ଆଡମିନିଷ୍ଟ୍ରେଟିଭ ମେସିନାରୀ ଯୋଉ ଅଛି ଗୁପ୍ତ ଆଡମିନିଷ୍ଟ୍ରେଟିଭ ମେସିନାରୀକୁ ତମେ ସେପାରେଟଲି ଦେଖିବା ପାଇଁ ପଡିବ ଆଡମିନିଷ୍ଟ୍ରେସନକୁ ସେପାରେଟଲି ଦେଖିଲା ପରେ ତମେ ଦେଖିବ ଆଉ ଗୋଟେ ବଡ ପାର୍ଟ ଅଛି ଲିଟରେଚର ଲିଟରେଚର ପରେ ଲିଟରେଚର ବି ଗୋଟେ ପେଜ୍ ତମକୁ ଜାଣିବା ପାଇଁ ପଡିବ ବହୁତ ସାରା ଲିଟରେଚର ଅଛି ସେଥିପାଇଁ ଆମେ ଯେତେବେଳେ ଦେଖୁଛେ ଗୁପ୍ତ ଏଜ୍ରେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆମେ ଦେଖିବା ଯେତେବେଳେ ଲାଷ୍ଟ ଆମେ ଡିସକସ୍ କରିବା କ'ଣ ନା ଗୁପ୍ତ ଏଜ୍କୁ ଗୋଲ୍ଡେନ୍ ଏଜ୍ ବୋଲି କୁହାଯାଏ ସୋ ଏଇଠି ଦେଖ ଯୋଉମାନେ କ୍ଲାସ୍ ଆଟେଣ୍ଡ କରୁନ କାଲି ଜାଣିବା ପାଇଁ ଟ୍ରାଏ କର ଏମର୍ଜେନ୍ସି ପାର୍ଟକୁ ମୁଁ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ଯାଉଛି ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆମେ ଦେଖିଲେ କ'ଣ ନା ମୌରିଆନ ଏଜ୍ ଯେତେବେଳେ ଥିଲା ସେତେବେଳକୁ ବହୁତ ମାନେ ପୁରା ଅଲ୍ ଇଣ୍ଡିଆକୁ କ୍ୟାପଚର କରିଥିଲା ନା ନାଇଁ ମୌରିଆନ ଏମ୍ପାୟାର ଯୋଉ ଥିଲା ପୁରା ଅଲ୍ ଇଣ୍ଡିଆ କିଛି କିଛି ପାର୍ଟ ସଦର୍ନ ପାର୍ଟରେ ଛାଡ଼ିଥିଲା ନହେଲେ ସବୁ ପାର୍ଟକୁ କଭର କରିଥିଲା ତ ନଦନ ଯେତେବେଳେ ମୌରିଆନ ଏଜ୍ ଡିକ୍ଲାଇନ୍ ହେଇଗଲା ମୌରିଆନ ଏମ୍ପାୟାର ଡିକ୍ଲାଇନ୍ ହେଲା ନର୍ଥ ପାର୍ଟରେ କିଏ ରହିଲେ ନର୍ଥ ପାର୍ଟରେ ବେସିକାଲି ୱେଷ୍ଟର୍ନ ପାର୍ଟରେ ତମେ ଦେଖିଥିବ ପୋଷ୍ଟ ମୌରିଆନ ଏଜ୍ ରେ ଫରେନ୍ ଇନଭେସନ୍ ହେଲେ ତାପରେ ମୌରିଆନ ମାନଙ୍କୁ ତାଙ୍କୁ ତାଙ୍କୁ ରିପ୍ଲେସ୍ କିଏ କଲେ ଆମେ ପଢିଥିଲେ ତ ତାପରେ କନଭର୍ ଡାଇନାଷ୍ଟି ପରେ କନଭର୍ ଡାଇନାଷ୍ଟି ପରେ କିଏ ଆସିଲେ ଇଣ୍ଡୋ ଗ୍ରୀକ୍ ମାନେ ଆସିଲେ ସେଇ ଟାଇପ୍ରେ ସେଇ ଟାଇମ୍ରେ ଧୀରେ ଧୀରେ କ'ଣ ହେଲା ନା କୁଶାଣ ମାନଙ୍କର ଡମିନେସନ୍ ଏଷ୍ଟାବ୍ଲିଶମେଣ୍ଟ ହେବାରେ ଲାଗିଲା ସୋ କୁଶାଣ ମାନଙ୍କୁ କେମିତି ମନେ ରଖିବ ନା କୁଶାଣ ପର୍ଟିକୁଲାରଲି ତମେ ମନେ ପକେଇବ କନିଷ୍କ ପାଖକୁ କନିଷ୍କ ଯୋଉ କିଙ୍ଗ ଥିଲେ ସେ କ'ଣ କରିଥିଲେ ଫୋର୍ଥ ବୁଦ୍ଧିଷ୍ଟ କାଉନସିଲ୍ ଅର୍ଗାନାଇଜ୍ କରିଥିଲେ ଫୋର୍ଥ ବୁଦ୍ଧିଷ୍ଟ କାଉନସିଲ୍ କେବେ ହେଇଥିଲା 250 ତ ସେଥିପାଇଁ ଦେଖିବ କୁଶାଣ ମାନଙ୍କର ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ 230ରେ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଥିଲା ତାପରେ କୁଶାଣ ମାନଙ୍କ ପରେ ମୁରୁଣ୍ଡ ବୋଲି ଜଣେ ଡାଇନେଷ୍ଟି କିଛି ଫିଫ୍ଟ ମାନେ ବହୁତ କମ୍ ଟାଇମ୍ ପିରିୟଡ ପାଇଁ ସେମାନେ ରୁଲ୍ କରିଥିଲେ ଆମେ ନଦନ ପାର୍ଟ ପଢୁଛେ ତ ମୁରୁନ୍ଦ ମାନଙ୍କ ପରେ ଗୁପ୍ତ ଆସିଲେ ଓକେ ସୋ ଏଇ ଗୁପ୍ତ ମାନଙ୍କ ବିଷୟରେ ଆମେ ପଢିବା ସେମିତି ଡେକାନ ପାର୍ଟରେ ଆମେ ଭକଟକ ହିଁ ପଢୁଛେ ତ ଭକଟକ ପାର୍ଟରେ ସଦନ ପାର୍ଟରେ ଯଦି ଦେଖିବ ଡେକାନରେ ସାତବାହନ ମାନେ ଆସିଲେ ସବସିକୁଏଣ୍ଟଲି ମୌରିଆନ ଏମ୍ପାୟର ପରେ ସାତବାହନ ପରେ ତାକୁ ରିପ୍ଲେସ୍ କଲେ ଭକଟକ ମାନେ ରିପ୍ଲେସ୍ କଲେ ଓକେ ସୋ ଗୁପ୍ତ ମାନେ କିଏ ଥିଲେ ଗୁପ୍ତ ଅରିଜିନ୍ କେମିତି ହେଲେ ନା ଗୁପ୍ତ ମାନେ
फ्यूडोटरी ऑफ कुषाण मुझे फ्यूडोटरी कौन गोटे किंग अंडर रे बड़ किंग अंडर रे छोट छोट जो छोट किंग लोकल किंग जो था से एरिया को लेकर रेस्पोनसबिलिटी कौन रेस्पोनसबिलिटी ना से लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करती जिते सब लैंड अच्छी तार रेवेन्यू कलेक्शन करती तो दरकार पड़े दिखती सेंट्रल अथॉरिटी को ना दिखती ना कि युद्ध टाइम जो दरकार हे से हेल्प करती तो से भितर कुषाण मान फ्यूडोटरी भितर गुप्त मान जन गुप्त मान कि थे से गुप्त मान कौन ना से गुप्त मान एंट्री कले जो मुरुंड मानकर डिक्लाइन है सो से वैश्य ओरिजिन कहचे जिते सब किंग थी देख जिते सब डायनेस्टी थी तार ओरिजिन माने तांकर वर्ण वाकर कास्ट तुम जानापी ट्राए कर तुम जो जानव मन रखी पार तेना गुप्त मान वैश्य ओरिजिन गुप्त पीरियड एम्पायर केमती थी ना मौरियन एम्पायर भाया तो नाला मौरियन एम्पायर देखो बहुत बड़ थी ना नहीं किंतु तार एक्सटेंड कौट थी नॉर्दर्न एरिया को बेसिकली थी मध्यदेश मान तुम देख गांगेटिक प्लेन जो अच्छी मध्यदेश अनुगंग कूक देख साकेट सकेट जो अच्छी तुम यूपी रकेत अयोध्या कहचे जो मगध बिहार जो अच्छी प्रयाग प्रयाग जो कहे अलाहाबाद जो कहे तो प्रयाग जो एरिया थी सेंटर ऑफ पावर थी बहुत मानते कमर्सियल एक्टिविटी बहुत सारा होता है तो गुप्त एज ओरिजिन विषय में जस्ट डिस्कस कल इवेन गुप्त एज रे से ट्रेडिंग केमती करते तुम्हें मन थी जो कुषाण किंग कनिष्क थे सिल्क ट्रेड सिल्क रूट जो थे सिल्क रूट से डोमिनेशन ना नहीं सिल्क रूट जो डोमिनेशन थी तुम रेफर कर पार गुप्त टाइम जो सिल्क ट्रेड थी से हाथ में थी किंतु गुप्त पीरियड देखिए धीरे धीरे कौन है ट्रेड बा इकोनोमी धीरे धीरे डिक्लाइन होवार स्टार्ट से गुप्त एज जो डिक्लाइन से जानूचे कौन ना इकोनोमी डिक्लाइन वाज वन ऑफ द मेजर कॉज ऑफ डिक्लाइन ऑफ गुप्त एम्पायर ओके तेणु सिल्क ट्रेड बा सिल्क ट्रेड क्या सहित करते ईस्टर्न रोमन एम्पायर से बेजेंटाइन एम्पायर कहते हैं ईस्टर्न रोमन एम्पायर आम कहे तो सहित सिल्क ट्रेड रिलेशनशिप थी तापरे आउ किछि किछि इम्पोर्टेंट पार्ट कौन ना जदि आम देखा कौन स्टेट सिल कौन थी गरुड़ ओके गरुड़ गुप्त एज को गोल्डन एज कौन कहे क्वेश्चन आसो तो तुम से टाइम लिखिपार जो गुप्त एज रे पॉलिटिकल यूनिफिकेशन होता जो फॉरेन इन्वेशन आसाला फॉरेन इन्वेशन पर नॉर्दर्न सदर्न पूरा डिविजन हो जाता तो वन टाइप ऑफ नॉर्दर्न पार्ट रे पॉलिटिकली यूनाइट करते गुप्त किंग मैंने ना नहीं लिटरेचर बहुत सारा डेवलपमेंट होता स्टोन स्कल्पचर आर्किटेक्चर देखिए तार डेवलपमेंट पूरा होता साइंस एंड टेक्नोलॉजी रे मैथमेटिक्स एस्ट्रोनॉमी तुम्हार आउ किसी किसी पार्ट मेटालोजी ये सब डेवलपमेंट होता आ गुप्त एडमिनिस्ट्रेशन पार्ट रे भी बहुत इंपोर्टेंट किसी चेंजेस होता तो ये सब को लेकिन तुम जस्टिफाई कर पार गुप्त एज को गोल्डन एज कहे बट तुम कत जस्टिफाई कर तुम निजे जानवा दरकार गुप्त एज रे कौन कौन होता सो आम देखा गुप्त डायनेस्टी पार्ट को आम जीवा सो गुप्त डायनेस्टी जो स्टार्ट होकर फाउंडर किए श्रीगुप्त तो श्रीगुप्त तुम लिखिपार श्रीगुप्त वाज द फाउंडर तापर घटोत्कच आसिले किंतु मेजर रूल किए करते इंपोर्टेंट रूलर सब फास्ट किए थे चंद्रगुप्त वन चंद्रगुप्त वन पर समुद्रगुप्त आसिले समुद्रगुप्त वन पर समुद्रगुप्त पर चंद्रगुप्त टू आसिले चंद्रगुप्त पर किए आसिले कुमार गुप्त आसिले कुमार गुप्त पर स्कंदगुप्त आसिले एमती है धीरे धीरे गुप्त एम्पायर डिक्लाइन हो गला बट एम विषय डिटेल टे पढ़ा आम सो एबे हमें ताकु डिटेल पढ़ेंगे देखो चंद्रगुप्त वन तांको टाइम पीरियड थिला 319 रु 335 सी तो ही वाज द फर्स्ट इंपोर्टेंट किंग से टाइटल कौन अडप्ट करते महाराज धीराज तो ये 2023 रे आसीला क्वेश्चन तो महाराज धीराज मान कि कौन किंग ऑफ किंग तो डिफरेंट टाइटल को देख ये क्वेश्चन पढ़ी मानते कौन आते सब एग्जाम हम डिफरेंट टाइटल मान को तुमको मन रखा पड़ो जमी आज पढ़ा भातापी कोंडा
अशोक मान साउथ अशोक क्या कहुए तो डिफरेंट डिफरेंट टाइटल तुमको मन रखा पड़े। तो चंद्रगुप्त वन टाइम गुप्त इरा स्टार्ट होता गुप्त इरा तुम मन रख 319 to 320 सी। सो तीन टाइम इरा अच्छी तुम नोट कर खातारे लिख गोटे विक्रम संवाद विक्रम संवाद गोटे टाइम पीरियड जो 57 बीसी स्टार्ट होता। सेकेंड शक इरा 78 एडी स्टार्ट होता आउ गुप्त इरा 319 to 320 सी रे स्टार्ट होता। ओके तो चंद्रगुप्त टाइम रे गुप्त गुप्त एरिया गुप्त गुप्त रो जो एक्सटेंशन केते जायतिला बिहार यूपी बंगाल माने पूरा नदन पाटटा कोइ सेथिले सेथिपे तांगर कैपिटल कोथिला पाटलिपुत्र। ओके पाटलिपुत्र तापर मोस्ट इंपोर्टेंट थिंग कोन चंद्रगुप्त वन को पई से मैरिज जो करथिले काको मैरिज करथिले कुमार देवी को मैरिज करथिले जे कि नेपाल रे जो लिच्वी लिच्वी डायनेस्टी जो ओछंती लिच्वी प्रिंसेस को से मैरिज करथिले। तो से कोन पई मैरिज करथिले ना जदि लिच्वी प्रिंसेस माने से क्षत्रिय थिले जातरे तो ये वैश्य थिले ना नहीं चंद्रगुप्त वन वैश्य तो क्षत्रिय को मैरिज करले कोन होतला ना लेजिटिमेसी बढ़ुतला जदि प्रेस्टीज स्ट्रेंथ एटी रिफ्लेक्ट करतला सेति बे से तांको मैरिज करतले। तो तांकर देखिबो कॉइन तमे जदि पिक्चर देखिबो तांकर जॉइंट कुमार देवी और चंद्रगुप्त वन कर जॉइंट कॉइन तमे देखि परियो कॉइन मान करे गुप्त एज रो कॉइन रे एति कि चंद्रगुप्त वन रे एति कि जिंस तमे मन रखिया बे पडिबो। सेकंड समुद्रगुप्त समुद्रगुप्त जो अच्छा समुद्रगुप्त वन समुद्रगुप्त जो अच्छा देख 335 to 375 सी टाइम पीरियड मन रखा दरकार नहीं किंतु सिक्वेंस तुम मन रख किसी इंपोर्टेंट किंग मान टाइम पीरियड मन रख समुद्रगुप्त मन रखे इंपोर्टेंट किंग तुम बहुत सारा जिन जान देख गोटे पेज पूरा तुमको समुद्रगुप्त विषय जाना पड़े। तो लिच्वी दुहित्र कहुए कौन पे ना लिच्वी प्रिंसेस किए कुमार देवी तो पुओ से लिच्वी दुहित्र कहुए। तो ये जमी बेसिकली चंद्रगुप्त वन म्यारेज मैट्रिमोनियल आलायंस रखी दबदबा बढ़ाते प्रेस्टीज लेजिटिमेसी मैंने गेन करते कि समुद्रगुप्त पूरा उल्टा थे से पॉलिसी ऑफ वार एंड कॉन्क्वेस्ट को अडॉप्ट करते से वार और कॉन्क्वेस्ट को अडॉप्ट करते बहुत सारा से वार लगी से डी ए स्मिथ यूरोपियन स्कॉलर से कहते नेपोलियन ऑफ इंडिया समुद्रगुप्त को नेपोलियन ऑफ इंडिया कह जाए। सो जिते सब जिनस समुद्रगुप्त को लेकिन जिते सब जिन अच्छी कौथे जानूचे ना अलाहाबाद पिलर इनस्क्रिप्शन आम जानूचे अलाहाबाद पिलर इनस्क्रिप्शन को आम कौन कहे प्रयाग प्रशस्ति भी कहे ये जो अलाहाबाद पिलर जो लिखाई तार जो इनस्क्रिप्शन लिखाई किए लिखिंट हरिसेन लिखिंट हरिसेन। तो हरिसेन जे कोर्ट पोएट थे कोर्ट पोएट छड़ा से कुमार मात्य बोली भी जन थे मैंने कुमार मात्य मैंने इंपोर्टेंट ऑफिशियल थे महादंड नायक जो आम कहे चीफ जस्टिस जो कहते चीफ जस्टिस पोजिशन भी से थे आउ अलाहाबाद पिलर जो जिन लिखाई थी कौरे लिखाई थी प्योर संस्कृत लिखाई थी। अपार्ट फ्रम डाटा अबाउट समुद्रगुप्त देर वाज इनफर्मेशन अबाउट अशोक समुद्र जहांगीर। ओके समुद्रगुप्त अशोक आ जहांगीर तीन जन जाकर लेखा तुम पाइब कौटी अलाहाबाद पिलर पाइब किंतु ये डिफरेंस कौन ना अशोक विषय जो लिखाई थी कौन पीस आउ नॉन वायलेंस विषय लिखाई थी किंतु समुद्रगुप्त टाइम कौन लिखाई थी समुद्रगुप्त जो लिखिले सी पूरा वायलेंस आउ मिलिटरी कॉन्क्वेस्ट विषय लिखाई थी। सो से जिनस को मन रख जहांगीर पार्टा को मन रख। तो एमती है कि आम देखिले कौन समुद्रगुप्त किंतु समुद्रगुप्त विषय आहुरी बहुत सारा जिनस अच्छी पढ़ा तो जस्ट मन रखा अलाहाबाद पिलर आम सब पाचे विषय तापर समुद्रगुप्त जो ओपोनेंट थे चारिटा टाइप ओपोनेंट थे। ओके तो जड़े थे रूलर स्लेन जोटा कि समुद्रगुप्त आनेक्स करदे ओके मैंने आनेक्स करदे मैंने कैप्चर करदे हरई दे आउ कि रूलर थे फ्रंटियर किंग फ्रंटियर किंग। ओके फ्रंटियर किंग मैंने समुद्रगुप्त कैप्चर कर नथिले किंतु बसदा शिकार करथिले होमेज दउथिले टैक्स ट्राइबुट सब दउथिले आउ किछि रूलर थिले समाने डिफीट हे जाइथिले। ओके समाने हारी जाइथिले से रूलर माने समुद्रगुप्त ठारु किंतु रीइंस्टेट कर देथिले समुद्रगुप्त कोन पे ना सही टैक्स ट्राइबुट पे
ଟାକ୍ସ ଟାଇପ୍ ତମେ ଦେବ ଯଦି ମୁଁ ପଇସା ଯଦି ଦେବ ମୋତେ କିଛି ଜିନିଷ ଦେବ ତାହେଲେ ମୁଁ ତମକୁ ରିଇନଷ୍ଟେଟ୍ କରିଦେବି, ତ ରିଇନଷ୍ଟେଟ୍ କରିଦେଇଥିଲି। ଆଉ କିଛି କିଛି କିଂ ଥିଲେ ସେମାନେ ଡିଷ୍ଟାଣ୍ଟ କିଂ ଥିଲେ, ଡିଷ୍ଟାଣ୍ଟ କିଂ ଥିଲେ ମାନେ କ'ଣ ନା ସେମାନେ ସେମାନେ ବହୁତ ରେସ୍ପେକ୍ଟ କରୁଥିଲେ, ସମୁଦ୍ରଗୁପ୍ତଙ୍କୁ ବହୁତ ରେସ୍ପେକ୍ଟ କରୁଥିଲେ। ଆଉ ସେମାନେ ଇଭେନ୍ ସମୁଦ୍ରଗୁପ୍ତଙ୍କ ପାଖକୁ ତାଙ୍କର ଏମ୍ବାସି ମାନଙ୍କୁ ପଠେଇକି ବହୁତ ସାରା ଜିନିଷ ସେମାନଙ୍କୁ ପ୍ରଶଂସା କରୁଥିଲେ, ପ୍ରଶଂସା କଲା ପରେ ବହୁତ ସାରା ଜିନିଷ ବି ଦଉଥିଲେ। ଏମିତି ହେଇକି ଡିଫରେଣ୍ଟ ଟାଇପ୍ର ଅପୋନେଣ୍ଟ ଥିଲେ। ତାର ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ଦେଖ, ଦୁଇଟା ତମର ବୁକ୍ରେ ଅଛି, ନାଗ ରୁଲର ଯୋଉ ଅଛି ନାଗ ରୁଲରକୁ ଆନେକ୍ସ କରିଥିଲେ। ଆଉ ଯଦି ଆମେ ଫ୍ରଣ୍ଟିୟର କିଂ ଦେଖିବା, ପଞ୍ଜାବ, ୱେଷ୍ଟର୍ଣ୍ଣ ଇଣ୍ଡିଆ, ସେମାନେ ସବୁ ସେଇ କାଟାଗରିର ଥିଲେ। ସମୁଦ୍ରଗୁପ୍ତଙ୍କର ଜଣେ କମାଣ୍ଡର ଥିଲେ, କିଏ? ଭୀରସେନ। ଭୀରସେନ ୱାଜ ଦ କମାଣ୍ଡର ଅଫ ସମୁଦ୍ରଗୁପ୍ତ ଇନ୍ ହିଜ୍ ସଦର୍ନ କ୍ୟାମ୍ପେନ। ସମୁଦ୍ରଗୁପ୍ତ ମାନେ କଣ ବୁଝୁଛୁ ଆମେ, ନଦନ ପାର୍ଟରେ ଥିଲେ, ସଦର୍ନ କ୍ୟାମ୍ପେନ ଯେତେବେଳେ ଆସିଲେ ସେତେବେଳକୁ ଜଣେ କମାଣ୍ଡରକୁ ଆଣିଥିଲେ, ତାଙ୍କୁ ଭୀରସେନ କୁହାଯାଏ। ତେଣୁ ସେ ନାଁଟା ମନେ ରଖିବ, ଭୀରସେନ ୱାଜ ଦ କମାଣ୍ଡର ଅଫ ସମୁଦ୍ରଗୁପ୍ତ ଡ୍ୟୁରିଂ ହିଜ୍ ସଦର୍ନ କ୍ୟାମ୍ପେନ। ତ ସିଏ କଣ ଆଡପ୍ଟ କରିଥିଲେ ନା, ପଲିସି ଅଫ ପଲିଟିକାଲ କନସିଲିଏସନ, ପଲିସି ଅଫ ପଲିଟିକାଲ କନସିଲିଏସନ ଆଡପ୍ଟ କରିଥିଲେ। ମାନେ ବହୁତ ସାରା ସେମାନେ ବୁଝାମଣା କରିକି ତାଙ୍କ ସହିତ ରହୁଥିଲେ। ମାନେ ଯଦିଓ ସମୁଦ୍ରଗୁପ୍ତ ପୁରା ଟୋଟାଲ କ୍ୟାପଚର କରୁନଥିଲେ, କିନ୍ତୁ ଏଇ ଯୋଉ ଡିଫରେଣ୍ଟ ଡିଫରେଣ୍ଟ ରୁଲକୁ ଆଡପ୍ଟ କରିକି ସେ ତାଙ୍କର ପଲିସିକୁ ମେଣ୍ଟେନ କରୁଥିଲେ। କିନ୍ତୁ ତମେ ମନେ ରଖିବ, ସଦର୍ନ କ୍ୟାମ୍ପେନ ବା ସଦର୍ନ ଏରିଆ ଗୁଡାକୁ ସେ କୋଉ ପଲିସି ଆପ୍ଲାଏ କରୁଥିଲେ, ପଲିସି ଅଫ ପଲିଟିକାଲ କନସିଲିଏସନ। ସମୁଦ୍ରଗୁପ୍ତ ଅଶ୍ୱମେଧ ଯଜ୍ଞ କରୁଥିଲେ, ହର୍ସ ସାକ୍ରିଫାଇସ। ଓକେ, ଅଶ୍ୱମେଧ ଯଜ୍ଞ କରୁଥିଲେ, ଅଶ୍ୱମେଧ କଏନ ବି ତମେ ଦେଖିବା ପାଇଁ ପାଇବ ସେଥିରେ, ସେଥିରେ ଯୋଉ ଅଶ୍ୱମେଧର ସାକ୍ରିଫାଇସ ଯୋଉ ଅଛି, ସେ ସିନ୍ ଅଫ ସାକ୍ରିଫାଇସ ବି ତମେ ଦେଖିବା ପାଇଁ ପାଇବ। ତାପରେ ଅନୁକମ୍ପା, ଅନୁକମ୍ପ ବନ, ଏଇଟା କଣ ନା ବୁଦ୍ଧିଷ୍ଟ କିଂ ଅଫ ସିଲନ। ସିଲନର ଯୋଉ କିଂ ଥିଲେ ସେ ବୁଦ୍ଧିଷ୍ଟ ମୋନାଷ୍ଟ୍ରି ଗୋଟେ କନଷ୍ଟ୍ରକ୍ଟ କରିଥିଲେ। ଓକେ, ଆଉ ରେଷ୍ଟ ହାଉସ ଗୋଟେ କନଷ୍ଟ୍ରକ୍ଟ କରିଥିଲେ କୋଉଠି, ବୋଧଗୟାରେ। ଯୋଉ ଯୋଉମାନେ ସାଇଲନରୁ ବୋଧଗୟା ଯାଉଥିଲେ ସେମାନେ ଏଇ ଅନୁକମ୍ପ ବନରେ ରହୁଥିଲେ। ତ ସେ ଯୋଉ ମୋନାଷ୍ଟ୍ରି, ବୁଦ୍ଧିଷ୍ଟ ମୋନାଷ୍ଟ୍ରି ଯୋଉ ବିଲ୍ଡ କରିଥିଲେ, ସେଟା କାହାର ପରମିଶନରେ ନେଇଥିଲେ, ସମୁଦ୍ରଗୁପ୍ତଙ୍କର ପରମିଶନ ନେଇକି ସେ ବୁଦ୍ଧିଷ୍ଟ ମୋନାଷ୍ଟ୍ରି କରିଥିଲେ ସେଲନର ପିଲିଗ୍ରିମ ମାନଙ୍କ ପାଇଁ। ତାପରେ ସମୁଦ୍ରଗୁପ୍ତ କଏନ ବହୁତ ଫେମସ, ଡେପିକ୍ସନ ଅଫ କଏନ। ତ ସମୁଦ୍ରଗୁପ୍ତଙ୍କୁ ସେ କଏନରେ ଦେଖିବ ମ୍ୟୁଜିସିଆନ ହିସାବରେ ରଖାଯାଇଥିବ। ତାପରେ ମ୍ୟୁଜିସିଆନ ସିଏ ଯୋଉ ଥିଲେ, ମାନେ ସେ କଏନରୁ ଆମେ ଜାଣିପାରୁଛୁ ଯେ ସିଏ ମ୍ୟୁଜିସିଆନ ଥିଲେ, ଆଉ ମାନେ ବହୁତ ସାରା ଜିନିଷ ସେ ଶିଖିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଥିଲେ। ଓକେ, ଆର୍ଟ ଥିଲେ, ମାନେ ତାଙ୍କୁ କବିରାଜ ବୋଲି ବି କୁହାଯାଏ। ତା ମାନେ କଣ, ସେ ତାଙ୍କର ଟାଇଟେଲ କବିରାଜ ବୋଲି ହୋଲ୍ଡ କରିଥିଲେ। କବିରାଜ ମାନେ କିଂ ଏବଂ ପୋଏଟ। ଓକେ, ପୋଏଟ ମାନଙ୍କ ଭିତରେ କିଂ ଯିଏ, ତାଙ୍କୁ କବିରାଜ କୁହାଯାଉଛି। ବୀଣା ଯୋଉ ପ୍ଲେ କରୁଥିଲେ, ଆମେ ସମୁଦ୍ରଗୁପ୍ତଙ୍କୁ ବୀଣା ପ୍ଲେ କରୁଥିଲେ, ତାର କଏନ ତମେ ଦେଖିବା ପାଇଁ ପାଇବ। ତାପରେ ବହୁତ ସାରା ଟାଇଟେଲ ସେ ହୋଲ୍ଡ କରିଥିଲେ। ଓକେ, ପରାକ୍ରମ, ପରାକ୍ରମ, ତାପରେ ଅପ୍ରତିନାଥ, ଇନଭିନ୍ସିବୁଲ, ପରାକ୍ରମ ମାନେ ବ୍ରେଭ। ଓକେ, ବ୍ୟାଘ୍ର, ବ୍ୟାଘ୍ର ପ୍ରକ୍ରମ, ତ ଟାଇଗର ଟାଇପର। ଓକେ, ବ୍ରେଭ ଆଜ୍ ଟାଇଗର। ତାପରେ ଅଶ୍ୱମେଧ, ଅଶ୍ୱମେଧ ପରାକ୍ରମ, ପାୱାରଫୁଲ ଏନଫ୍ ଟୁ ପରଫର୍ମ ଅଶ୍ୱମେଧ। ତ ଏଇସବୁ ଟାଇଟେଲ ସେ ହୋଲ୍ଡ କରୁଥିଲେ, ଆଡପ୍ଟ କରୁଥିଲେ। ଆଉ ବୁଦ୍ଧିଜିମ୍ଙ୍କୁ ନେଇକି ପ୍ୟାଟ୍ରୋନେଜ ସେ ଦେଇଥିଲେ। ଓକେ, ତାଙ୍କର ବୁଦ୍ଧିଷ୍ଟ ମିନିଷ୍ଟର ଜଣେ ଥିଲେ, ତାଙ୍କ ନାଁ କଣ, ବୋଷବନ୍ଧୁ। ତ ତିନି ଜଣଙ୍କର ନାଁ ଆମେ ପଢିଲେ କଣ କଣ କିଏ କହିପାରିବ, ତିନି ଜଣଙ୍କର ନାଁ ଆମେ ସମୁଦ୍ରଗୁପ୍ତଙ୍କ ଟାଇମରେ ପଢିଲେ କଣ କଣ ପଢିଲେ, ଡିଫରେଣ୍ଟ ନେମ୍। ବୀରସେନ ପଢିଲେ ଗୋଟେ, ବସବନ୍ଧୁ, ଆଉ କିଏ ଲେଖିଥିଲେ ଆହ୍ଲାବାଦ ଜିଲ୍ଲା, କିଏ ଲେଖିଥିଲେ? ହରିସେନ ଲେଖିଥିଲେ। ସେଟା କାଇଁ ମନରେ ପଶୁନି? ତ ତାପରେ ଦେଖ ନେକ୍ସଟ, ଚନ୍ଦ୍ରଗୁପ୍ତ ଟୁ, ଚନ୍ଦ୍ରଗୁପ୍ତ ୱାନ ଯେ ପଢିଥିଲେ ଆମେ, ଚନ୍ଦ୍ରଗୁପ୍ତ ଟୁ କୁ ଏବେ ଦେଖ। ଚନ୍ଦ୍ରଗୁପ୍ତ ଟୁ ଙ୍କର ଟାଇମ ପିରିୟଡ ଦେଖ, 376 ରୁ 415 ସି। ଚନ୍ଦ୍ରଗୁପ୍ତ, ସମୁଦ୍ରଗୁପ୍ତ, ତାଙ୍କର ଏଲ୍ଡର ସନ୍ ଥିଲେ ରାମଗୁପ୍ତ, କିନ୍ତୁ ରାମଗୁପ୍ତ ଏତେ ପାୱାରଫୁଲ ନଥିଲେ। ରାମଗୁପ୍ତ ଯେତେବେଳେ ରାଜା ଥିଲେ, ସମୁଦ୍ରଗୁପ୍ତଙ୍କ ପରେ ରାଜା ଥିଲେ କିଏ, ରାମଗୁପ୍ତ। ରାମଗୁପ୍ତ ଯେତେବେଳେ ରାଜା ଥିଲେ ସେତେବେଳକୁ ଶକମାନେ ତାଙ୍କୁ କଣ କରିଥିଲେ, ହରେଇ ଦେଇଥିଲେ।
तो शक मान कौन करते गोटे ह्यूमिलिटरी ट्रीटी करते तो से चंद्र से कही रामगुप्त को मार मार दियो किल कर दियो एंड वाइफ को मैरी कर तो एटा बेसिकली आम मानते तार प्रूफ ना कि गोटे लिखाई गोटे जो आम जहाँ चंद्रगुप्त टू विषय जो पढ़ुचे तार गोटे इनस्क्रिप्शन अच्छे पर देखा तो लिखाई तो यहाँ पूरा मानते कनफर्म ना ओके तेणु से मन रख रामगुप्त कितना थे रामगुप्त चंद्रगुप्त टू हेले चंद्रगुप्त टू जेहतु बहुत इंपोर्टेंट किंग डायरेक्टली पढ़ुचे तो चंद्रगुप्त टू जो टेरिटोरियल एक्सपेंशन थी बहुत अलग टाइप एक्सपेंशन थी से मैट्रिमोनियल अलायंस भी एस्टैब्लिश करते कॉन्क्वेस्ट करते प्लस मैट्रिमोनियल अलायंस भी एस्टैब्लिश करते आम देखिले कौन चंद्रगुप्त वन कॉन्क्वेस्ट करते मैं मैट्रिमोनियल अलायंस करते समुद्रगुप्त कॉन्क्वेस्ट करते चंद्रगुप्त टू कौन देखुचे दिटा जाक आम देखुचे तो नाग प्रिन्सेस को से मैरिज करते कुबेर नाग को भी मैरिज करते प्रभावती डॉटर थिले ओके तो प्रभावती वाज द डॉटर ऑफ किए चंद्रगुप्त टू बट चंद्रगुप्त टू जो मैरिज जो डॉटर थिले प्रभावती से क्या मैरि करते भकटक डायनेस्टी जो आम देखुचे सदर्न पार्ट रे भकटक डायनेस्टी रो किंग रुद्रसेन टू या मैरि करते प्रभावती ओके आउ भकटक आम जो पढ़ा देखो फाउंडर थे विंध्य शक्ति मन रख एग्जाम पढ़व से कौन कही भकटक को से डायरेक्टली कंट्रोल जदि कर इनडायरेक्ट कंट्रोल ओवर थी ओके भकटक इनडायरेक्ट कंट्रोल थी कह चंद्रगुप्त टू कर वेस्टर्न मालुआ मालुआ मैंने देखु वेस्टर्न एमपी जो अच्छी वेस्टर्न मालुआ सबसिक्वेंटली गुजरात शक सत्राप जो मैंने जो पढ़ुते पोस्ट मौर्य शक सत्राप मैंने थे तो से रुद्र सिंह थ्री तुम देख मान बेसिकली ये मैंने कनक्योर करते तो वेस्टर्न मालुआ गुजरात को से कनक्योर करते मन रख चंद्रगुप्त टू सेकेंड कैपिटल थिला मालुआ ओके मालुआ वाज द सेकेंड कैपिटल चंद्रगुप्त टू टाइम एम्पायर बहुत सारा थिला मानते बढ़ी थिला कौन पाइना टाइम मानते बहुत मानते पीक रे थिला पीरियड तो एम्पायर एक्सटेंडेड फ्रॉम नॉर्थ वेस्ट इंडिया टू बंगाल निकल नॉर्थ वेस्ट इंडिया एपटे बंगाल ओके तो ये जो जिन क्या मानते कौट तुम जानु आम जमी देखे अलाहाबाद प्रशस्ति आम समुद्रगुप्त विषय जान लें सेमती आयरन पिलर इनस्क्रिप्शन मेहरुली जो अच्छी से पिलर इनस्क्रिप्शन तुम जान चंद्रगुप्त एम्पायर के कौन थी ओके जमी समुद्रगुप्त डिफरेन्ट डिफरेन्ट टाइटल आडप्ट करते चंद्रगुप्त टू भी डिफरेन्ट टाइटल आडप्ट करते तो विक्रमादित्य सिंह विक्रम ये सब टाइटल आडप्ट करते चंद्रगुप्त टू वाज द फास्ट रूलर टू इश्यू सिल्वर कॉइन चंद्रगुप्त टू वाज द फास्ट रूलर टू इश्यू सिल्वर कॉइन गोल्ड कॉइन को दिनार कहला सिल्वर कॉइन को कौन कहला रूपक ओके रूपक कॉपर कॉइन भी इश्यू होता है उदयगिरी केव इनस्क्रिप्शन उदयगिरी केव इनस्क्रिप्शन दिग्विजय बोली कहा जाए ओके दिग्विजय टाइम रे फाइयन विजिट करते 620 रु 630 पा 629 बोधे हम चेक करिया परे डिस्कस करिया फाइयन को विषय फाइयन जो चाइनीज ट्रैवलर से फाइयन विजिट करते चंद्रगुप्त टू टाइम रे चंद्रगुप्त टू टाइम रे नवरत्न थे नौ जन फेमस स्कॉलर थे कौन कौन कालिदास देख कालिदास जो जिन लिखी कालिदास चार्टा पोएम लिखी तीन टा ड्रामा लिखी तो चार्टा पोएम जो लिखी थे तार ना लेख ऋतु संहार रघुवंश मेघदूत कुमार संभव ऋतु संहार रघुवंश मेघदूत और कुमार संभव बुक रे तुम देख बुक रे से जिन लिखाई रघुवंश क्या नहीं लिखाई मेघदूत क्या लिखाई कुमार संभव क्या लिखाई तुम कम कि तुम ये आर्ड कर पार तुम जो ये लिख तुम या आर्ड कर ड्रामा जो लिखी थे तीन टा ड्रामा देख अभिजान शकुंतलम ओके अभिजान शकुंतलम देन सेकेंड है विक्रम उर्वशी विक्रम उर्वशी विषय लिखी थे विक्रम उर्वशी तापरे मालविकाग्नि मित्रम आम देखी थे सुंग किंग जो सेकेंड किंग थे कौन अग्निमित्र विषय से हिरो थे मालविकाग्नि मित्रम ना नहीं तो ये सब पोएम आ ड्रामा
तुम जो लिटरेचर पार्ट भी कवर कर लिखे सेमती सेकेंड नवरत्न थे अमर सिम्हा अमर सिम्हा से कौन करते ना जो पोएट थे से कौन लिखते ले? अमर कोश लिखते ले। अमर कोश कौन कोश मान कौन डिक्शनारी भोकाबुलरी तो गोटे सांस्कृत भोकाबुलरी आम कहीपर अमर सिम्हा पर तुम नेक्स्ट मन रख नवरत्न बराह मिहिर बराह मिहिर जो मैथमेटिशियन थे आस्ट्रोलोजर थे बराह मेहर कौन लिखते तीन टाइम इंपोर्टेंट बुक लिखते कौन कौन बुक लिखते फास्ट बुक है पंचसिद्धांतिक पंचसिद्धांतिक सी जो से जो पंचसिद्धांतिक क्या विषय लिखाई ना मैथमेटिक्स आस्ट्रोनॉमी विषय लिखाई सेमती बृहत संहिता देख कषय लिखाई आहत जटक गोटे अच्छी बृहत जटक वैदिक आस्ट्रोलोजी विषय लिखाई बराहमीर तीन टा बुक जो लिखी थे बृहत मान तो मन रख बराहमीर लिखी थे पंचसिद्धांतिक को मन रख धनंतरी जड़े फिजिशियन थे चंद्रगुप्त टू कोर्ट रे से कौन तुम फादर ऑफ आयुर्वेद कहे आयुर्वेद मान कौन लॉन्गेविटी नॉलेज फॉर लॉन्गेविटी घटकर्पर घटर घटकर्प ना कौन लिखाई थी देख निजे चेक कर सो सी जन स्कल्पचर आर्किटेक्चर एक्सपर्ट थे ओके देन नेक्स्ट थे शंकु सिक्स नंबर शंकु सी भी जन आर्किटेक्ट थे जे कि शिल्पशास्त्र लिखी थे तेणु क्वेश्चन आस रोड शिल्पशास्त्र शंकु रोड शिल्पशास्त्र कहपनक कहपनक जन आस्ट्रोलोजर थे से लिखी थे कौन ज्योतिष शास्त्र हिरोट ज्योतिष शास्त्र नेक्स्ट बररुचि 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 जन ग्रामारियन थे ओके ग्रामारियन थे तो ग्रामारियन भी थे से संस्कृत स्कॉलर भी थे तो से प्राकृत प्रक्रोस गोटे लिखते जोटा कि फास्ट प्राकृत ग्रामर तेणु क्वेश्चन आसू रिटेन फास्ट प्रकृत ग्रामर भररुचि ओके भररुचि ना कौन प्रकृत प्रकोश देन लास्ट है बेताल भट्ट से जो मेजिशियन थे से मंत्रशास्त्र लिखते शिल्पशास्त्र किए लिखते शिल्पशास्त्र किए लिखते शंकु ओके तो आउ दिटा किंग रहिले किए किए किंग रहिले कही पार किए आम देखिले कौन समुद्रगुप्त चंद्रगुप्त टू जे पढ़ले आउ दिज किंग कौन कौन रहिले कुमारगुप्त विषय कौन जान तुम कौन कर ओके तो से तुम आड कर कुमारगुप्त नालंदा यूनिवर्सिटी फाउंड कर कार्तिकेय वर्शिप करते ओके से जो टाइटल जो अडॉप्ट करते टाइटल सकरादित्य कह जाए सकरादित्य टाइटल अडॉप्ट करते सकरादित्य महेंद्र द्वितीय तो से पॉइंट पॉइंट गुडा लिखिबो जो रिलेटेड इनस्क्रिप्शन थिला एटा विलासद इनस्क्रिप्शन ओके विलासद इनस्क्रिप्शन विलासद इनस्क्रिप्शन तो ये इनस्क्रिप्शन को मन रख से आम देखुचे कौन स्कंदगुप्त स्कंदगुप्त विषय तुम कौट जानुच ना गोटे इनस्क्रिप्शन अच्छी से इनस्क्रिप्शन लिख जूनागढ़ इनस्क्रिप्शन जूनागढ़ इनस्क्रिप्शन किए कर फास्ट किए करते कि कही पार रुद्रदमन तो रुद्रदमन जो लिखी थे से कौन करते चंद्रगुप्त टाइम रे जी करते सुदर्शन लेक सेटा को पुणी आउ थे रिपेयर करते इनस्क्रिप्शन लिखाई तो जूनागढ़ इनस्क्रिप्शन एगेन लिखाई कौन ना स्कंदगुप्त विषय लिखाई सुदर्शन लेक जो अच्छी पुणी आउ थे एगेन रिपेयर तो से जिन सब मन रख टाइटल अडॉप्ट करते कौन विक्रमादित्य विक्रमादित्य टाइटल से अडॉप्ट करते कि कुमार स्कंदगुप्त पर किसी किंग रहिले जमती तुम कही पार पुरुगुप्त कुमारगुप्त टू थ्री एमती रही डिक्लाइन होगा तो एमती तुम देख लो कौन
डायनेस्टी पार्ट को हमें डिस्कस करने डायनेस्टी पार्ट माने मुझे भी देखे थी तो मन को ए डायनेस्टी पार्ट हमें कंप्लीट करले तापरे एबे हमें देखिवा कोन ना भकटक भकटक पक्को आसो भकटक पे स्पेशल माइंड मैप दरकार नहीं एथरे ही तुमको मन रखिया पे पड़िबो ओके तो भकटक ऑफ द डेकान जेतोले हमें पढुचे फर्स्ट तुम मन रखिबो भकटक माने किए थिले ओके तो फास्ट जिनस मन रखियो भकटक मानकर मैट्रिमोनियल रिलेशनशिप थिला ता सहित गुप्त सहित एटा हम देखिबा जे तोला पढिबा सबसिक्वेंट किंग मानक बिषय तापरे से माने जाति रे बा कास्ट ओरिजिन रे कोन थिले ब्राह्मण थिले ओके ब्राह्मण थिले तापरे तांकर जो तांको बिषय हम केमति जानु छे कॉपर प्लेट लैंड चार्टर किछि किछि इशू होइतला तांको टाइम रे ब्राह्मण मानकु तो से ब्राह्मण मानकु जो इशू होइतला से कॉपर प्लेट लैंड चार्टर ताकु पढी कि हम तांको बिषय जानु छे आउ से माने रिलीजन प्रति बेसी माने सब रिलीजन को प्रति तांकर सपोर्ट थिला बुद्धिजिम ब्राह्मणिजिम सब से माने लिबरल थिले पैटर्नाइजिंग करथिले तमे देखियो बकटक टाइम रे कहो कोडी हमें अजंता अजंता जो अछि के अजंता केव रो डेवलपमेंट भी माने तांकर कंट्रीब्यूशन अछि तो डायनेस्टी को डायरेक्टली आसो तांकर फाउंडर हम देखिथिले विंध्य शक्ति वाज फाउंडर तापर सेकंड किंग हेले प्रभारसेन प्रभारसेन तापरे प्रभारसेन परे कोन हला ना तांकर दुइटा ब्रांच स्टार्ट हे गला गोटे हला वत्सगल्म ओके वत्सगल्म गोटे ब्रांच फर्स्ट ब्रांच सेकंड ब्रांच नंदी ग्राम और नंदी कोन लेखाइ थबो देखो नंदी वर्म की कोन लेखाइ थबो तो एट वी फर्स्ट किंग हेले किए ए ब्रांच रो रुद्रसेन रुद्रसेन वाज वन जो अछंदी तांको सहित मैरी कराइ नथला रुद्रसेन 2 को सहित मैरी कराइ थला काकू प्रभाती गुप्त को मैरी कराइथिला जे कि चंद्रगुप्त टुंकर डॉटर थिले तापरे डिफरेंट किंग अछंदी तांको मन रखिया दरकार नै नरेंद्र सेन पृथ्वी सेन एपटे रहिले सुर सेन विंध्य सेन किंतु तापरे लास्ट देखिबो एई जो ब्रांच रे वत्सगल्म ब्रांच रे गोटे इंपोर्टेंट किंग अछंती से हला हरिसेन तो हरिसेन को मन रखिबो कोन पई ना हरिसेन कोन करथिले ना बहुत इंपोर्टेंट रूलर थिले आउ तमे जे देखिबो हरिसेन कोन करथिले ना तांकर बेसी कंट्रीब्यूशन थिला कोथरे अजंता अजंता जो केव जो थिला तांकर डेवलपमेंट बुद्धिस्ट केव बुद्धिजिम को लेकी से माने बहुत बहुत सारा पैट्रोनाइज करथिले तनो आउ इवन एमानो को भी हरिसेन को परे परे कोनला ना तांकर डिक्लाइन स्टार्ट हेगला तेमते कि भकटक डायनेस्टी रो डिक्लाइन तमरो इमते हेगला तो एई पीरियड रे आमे देखिले कोन दीटा डायनेस्टी देखिले तापरे आमे कोन देखिबा ना वेरियस फैसेट को डिस्कस करिबा डिफरेंट डिफरेंट फैसेट को देखिबा फर्स्ट आमे देखिबा एडमिनिस्ट्रेशन एडमिनिस्ट्रेशन को डिटेल पढ़िबा तापरे नेक्स्ट पार्ट गुडा को देखिबा मु जो जो पार्ट गुडा कहो तुम बुझी पाछो का आगे सर मुंडे पछि तो आगे सर देखो गुप्त एडमिनिस्ट्रेशन रे फर्स्ट तुम्हें कौन जानिबा दरकार किंग को विषय जानिबा दरकार तो किंग जो टाइटल अडॉप्ट करथिले ताकु तुम निजे लेखिबो बहुत सारा टाइटल अडॉप्ट करथिले बट आमे तो ऑलरेडी पढी सारचे डिफरेंट किंग माने कोन कोन की अडॉप्ट करथिले त तुम्हें ताकु ऐड करिकि लेखिबो त सेटी जस्ट कोन लेखाइ छी बुक रे लेखाइ छी डिफरेंट टाइटल ता बदल तुम्हें कोन करिबो ना डिफरेंट डिफरेंट किंग माने जो टाइटल अडॉप्ट करथिले ताकु तुम्हें एडी जस्ट नोट करिकि लेखिबो तो किंग माने केमति चूज होतले किंग माने सपोज चंद्रगुप्त 1 आसले हां चंद्रगुप्त 1 तापर समुद्रगुप्त तापर चंद्रगुप्त 2 तापर कुमारगुप्त केमति कोन हिसाब रे तांको चूज करा होची से माने कोन तांकर पुओ ठीक अछि पुओ हेतबे हेरिडिटरी हेतबे हेरिडिटरी तांको बाप पुरे पुओ कि दुइटा पुओ हेतले कोन हबो तीनटा पुओ हेतले कोन हबो तो सेटी रूल हेतला तांकर कोन ना एल्डेस्ट सन को ही राजा हबो एल्डेस्ट सन ही राजा हेइ परबे सो सेही कल्चर को कोन कह जाय सेही फार्मूला को प्रिमोजेनिचर ओके प्रिमोजेनिटल तो ए जो रूल दा थिला एडा रूल थिला ए रूल को से माने अडॉप्ट करथिले बापा को परे राजा को परे बडो पुओ जेथिबे से राजा हबे तापरे ब्यूरोक्रेसी तापरे नेक्स्ट आसीबो ब्यूरोक्रेसी ब्यूरोक्रेसी तमे बहुत सारा जिंस तमे देखिया पई पाइबो जेमति फर्स्ट तमे माने फर्स्ट तमे रिलेट करिवो ऑफिसर मान को रिलेट करिवो ऑफिसर मान को कोन कहौतला अमात्य कह जाउतला सेई जो ऑफिशियल माने थिले तांकर ऑफिस को कोन कह जाउतला
अधिकारण कहला अधिकारण ये अमात्य मान भर से मंत्री किसी किसी मंत्री होते कि सेनापति होते कि मंत्री होते कि सेनापति होते एग्जांपल हरिसेन हरिसेन ओके हरिसेन किए थे कह टाइम थे हरिसेन समुद्रगुप्त मुझे कौन सी महादंड विनायक थे महासंधि विग्रह कवि थे महादंड विनायक मैंने कही चीफ जस्टिस महासंधि विग्रह को मैंने वार एंड पीस एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर जो हमें कहे वार एंड पीस तार चार्ज से नहीं तापरे आम देखिले कौन किंग करो हेरिडिटरी थिला किंग करो ऑफिशियल ऑफिसटा हेरिडिटरी थिला ब्यूरोक्रेसी रे हेरिडिटरी थिला कि नहीं माने सपोज मु कौन अछि ना मु गोटे महादंड विनायक अछि मो पुओ उतरे महादंड विनायक हो कि नहीं तो हेरिडिटरी थिला तो से जो हेरिडिटरी थिला सिस्टम थिला मो पुओ मो पुओ तापर ता पुओ जो पोजीशन रे आसिला सेई जिंसडा कोन हला ना गुप्त एडमिनिस्ट्रेशन को वीकेंड करिवार स्टार्ट कला जेमती तुम देख मुगल पीरियड रे मेन कॉज कौन तुम डिफरेंट डिफरेंट जो आम एकता सिस्टम आसला एकता सिस्टम पर डिजन आसला समस्त समस्त इंडिपेडेन्ट हाँ ट्राए कले तो ये हेरिडिटरी पोजिशन आसला से हेरिडिटरी पोजिशन रु कौन है ना से धीरे धीरे मानते राजा एगेन्स्ट रहा स्टार्ट कले तो वीकेंड हो गला एडमिनिस्ट्रेशन पूरा वीकेंड हमारे स्टार्ट कि जना पड़ू ना पब्लिक आर्ट में पढ़ु थो तुम्हें आगु आम पढ़ी थे कौन स्पॉइल सिस्टम थी तो से स्पॉइल सिस्टम तुम एक्जाक्टली तुम रिलेट कर ब्यूरोक्रेट्स मानक पेमेंट केमती दिखाला क्या ही पेमेंट दिखाला तो ब्यूरोक्रेसी विषय जान लें ब्यूरोक्रेसी विषय एति तुम लिखिपार जापर जे कौन क्वेश्चन एम्पायर डिविजन केमती डिविजन अफ एम्पायर केमती देख तर जो प्रोविंस मानक देश कहला राष्ट्र कहला कि भुक्ति कहला भुक्तिर हेड किए थे उपरिक ओके उपरिक उपरिक को अपॉइंट किए करते किंग अपॉइंट करते बेले बेले उपरिक किए रोते प्रिंस रोते राजकुमार मान रोते तो उपरिक मैंने एक्चुअली कौन करते डिस्ट्रिक्ट लेवल अपॉइंटमेंट गुड़ा करते राजा करे करते उपरिक करते प्रोविंस जो जो डिस्ट्रिक्ट रहा से सब डिस्ट्रिक्ट लेवल अपॉइंटमेंट किए करते उपरिक करते ओके तो डिस्ट्रिक्ट लेवल को कौन कहला प्रदेश कहला प्रदेश विषय कहला ओके तो जो विषय कहला तार हेड किए विषयपति मन रही लास्ट विलेज था कि विलेज इंटरमीडिएट रे बिस्ती थिला ओके बिस्ती बिस्ती तुम कही पार सब डिविजन टाइप रु बिस्ती हेड किए थे किसी लिखाई बुक रे भी लिखाई ओके तो विलेज हेड किए थे ग्रामिक तो ए टाइम रे विलेज रो हेड जो ग्रामिक माने थिले से माने पावरफुल हो जाइले केमती ना लैंड ट्रांजेक्शन विदाउट कंसेंट हो नथला जमी किणा बिका जो होतला सेई सब जिनस विलेज हेडमैन ग्रामिक कोंकर परमिशन रहउतला तांकर कंसेंट दरकार होतला नले हो नथला सेते पई से ओटे बहुत पावरफुल एंटिटी हिसाब रे पावरफुल अथॉरिटी हिसाब रे गा मानकर राज करथले एंती के हम देखिले कोन ना डिविजन ऑफ एम्पायर एबे आमे देखिबा जुडिशियल स्ट्रक्चर जुडिशियल स्ट्रक्चर आमे गतकाली पढ़ी जीवन मान भलसे शुणी देखी थो कौन शुणी थो ना फर्स्ट टाइम लीगल सिस्टम आसीला कौटी पोस्ट मोरियन टाइम रे ना नहीं तो यही टाइम रे कौन है ना जदि आमे देखिबा सिविल क्रिमिनल लॉ सेते बेळी भी आसीला बट सिविल क्रिमिनल लॉ यही टाइम रे क्लियरली डिमार्केटेड है मानते किए कौ जिन कले कौन हम सिविल लॉ कौन क्रिमिनल लॉ कौन क्रिमिनल लॉ माने थेप चोरी करिबा अडल्ट्री अडल्ट्री गोटे माने क्रिमिनल पार्ट रे माने कंसीडर करा होतला प्रॉपर्टी रिलेटेड डिस्प्यूट गुडा को सिविल लॉ कहा जाउतला ओके तो जदि हम देखिबा ए जो रूल थिला हमें काले भी पढ़ते कौन ना से जो लॉ गुडा को माने लॉ गुडा को इंप्लीमेंट करिया पे जो रूल थिला फेवर का को करा जाउतला ना हायर वर्ण मान को फेवर करा जाउतला एठी भी सेम जिंस होतला बेस्ड ऑन वर्ण हायरार्की द सिविल क्रिमिनल law are decoded but it is clearly demarcated mone rakhibo a supreme judicial authority kiye thile jodio tanko period re mahadanda nayak thile supreme judicial authority thile king king ko assist kortule purohito kintu chief justice bi thile okay chief justice kiye thile mahadanda nayak jote ki ame dekhile harisana okay no capital punishment was there
जिनसा किए लिखते फायन जो विजिट करते देखिले गुप्त एज रे कैपिटल पनिशमेंट ना तो नो कैपिटल पनिशमेंट वाज देयर। तो महादंड नायक चीफ जस्टिस थे तले उपरिक रही जो देखी उपरिक जो प्रोविंस लेवल जो जस्टिस रो हेड थे उपरिक आते विषयपति थे हेड एम जुडिशियल सिस्टम रो डिविजन को आम देखिले जुडिशियल स्ट्रक्चर को आम देखिले। सेमती आर्मी को देख आर्मी आर्मी गोटे पार्ट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन तो आर्मी जो देख कौन लिखाई सेनापति जो टर्म थी सेनापति जो पोस्ट थी सेनापति पोस्ट नाला कौन थी कमांडर इन चीफ। ओके कमांडर इन चीफ को कौन कहला महावलधिकृत। ओके महावलधिकृत इन्फेंट्री और कैवलरी हेड जो थिले कमांडर जो थिले ताकू वत्सपति कह जाता तो बुक देखिबो स्पेलिंग टा लिखा है वत्सपति। ओके तापरे जो ट्रूप माने थिले से ट्रूप माने दीटा टाइप रो ट्रूप थिले दीटा टाइप रो ट्रूप माने किछे ट्रूप थिले रेगुलर थिले रेगुलर हिसाब रे समान काम करथिले तमे जदि ओडिसा गवर्नमेंट देखिबो रेगुलर एम्प्लॉय औ टेंपरेरी एम्प्लॉय सेमती रेगुलर ट्रूप मानकु कोन को आउथला बट को आउथला बट। ओके आ इरेगुलर ट्रूप मानकु छत्र को आउथला तो से छात्र माने इरेगुलर ट्रॉप थिले आउ ए माने इरेगुलर ट्रॉप माने पोटो थिले तो से जिंसा लिखाई छी सर वत्सपति कह जाउछला कोनो वत्सपति कह को कह जाउछला से वत्सपति हला जे थिले कमांडर ऑफ इन्फेंट्री आउ कैवलरी। ओके अश्वारोही अश्वारोह जो जो एलिफेंट अश्व जो तांकर जो आर्मी रे थांती ने कि डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट तांकर हेड सब थिले इन्फेंट्री कैवलरी हेड थे वत्सपति। तो एम कि गुप्त एडमिनिस्ट्रेशन आर्मी पार्ट को देखिले आदि देखा जो स्टैंडिंग आर्मी थी स्टैंडिंग आर्मी आगुरी ना जनरली बट ये स्टैंडिंग आर्मी थी। ओके स्टैंडिंग आर्मी थी गुप्त एडमिनिस्ट्रेशन आम देखा पोजिशन पोजिशन मानने डिफरेन्ट डिफरेन्ट तुम देख यो ब्यूरोक्रेसी देखिले कौन ऑफिसर माने थिले तो डिफरेंट डिफरेंट ऑफिसर मानको तमे एठी चेक करि परबो जेमती महाप्रतिहर तापरे प्रतिहर तापरे खाद्य तपिक तो खाद्य माने तमे देखिबो कोन फूड बा तमरो जो माने फूड रिलेटेड ओडे पोस्ट दिबो तो ताको तमे चेक करियो बुक रे मु लेखिनि एटा तापरे विनय स्थिति स्थापक तो ये जो टर्म अच्छे टर्म गुड़ा तुम देखो क्लीयरली लिखा है टेबुल लिखा है से डिटेल लिखनी तुम इजिली जान पार कौ पोजिशन किए थे कौन से जिन डिस्कस करूनी तुम आड कर। ओके तो एमती कि गुप्त एडमिनिस्ट्रेशन को डिस्कस कले गुप्त एडमिनिस्ट्रेशन पर देखा गुप्त एडमिनिस्ट्रेशन कौन बुझीपाल फास्ट आम देखे कौन किंग ब्यूरोक्रेसी डिविजन ऑफ एम्पायर जुडिशियल स्ट्रक्चर आर्मी आउ डिफरेंट पोजिशन। इकोनोमी इकोनोमी कौन ना फास्ट में देखा एग्रीकल्चर एग्रीकल्चर को लेकिन बहुत सारा जिन डेवलपमेंट होता कौन पे ना एग्रीकल्चर एक्सपेंशन जो होता डिफरेंट कॉज था कौन पे ना से जानते कौन है ना से इकोनोमी जो फास्ट जिन इकोनोमी डिक्लाइन केमती है एग्रीकल्चर को बेस फोकस कले ठीक अच्छे कि ट्रेड में कमी गला ट्रेड बेस हो ना तेणु एग्रीकल्चर जो एग्रीकल्चर एक्सपेंशन कौन पे से देख ब्राह्मण मान को ब्राह्मीण मान को बहुत सारा लैंड ग्रांट दिखा से तो डिफरेंट डिफरेंट पावर दिखाला किसी ब्राह्मण देव कहला किसी अग्रहर कहला आउ किसी शासन कहला तुम्हें ये तीन टार मिनिंग तुम ग्रुप पोस्ट कर। ओके किए कहपर ब्राह्मण देव मान कौन अग्रहर मान कौन आउ शासन मान कौन सो तुम निजे सर्च कर जस्ट गोटे कहि मानने बुझे जस्ट कह तुम डिटेल पढ़ो तीन टाक मन रख ब्रह्मदेव मानने सपोज से कौन दिखाला ना जस्ट खाली दान दिखाला से तार लीगल राइट रो ना से चाष कर ब्राह्मीण जन चाष कर अग्रहर में एडमिनिस्ट्रेटिव राइट भी मिलूला आउ लीगल राइट भी मानने चाष करने भी मिलूला एमती किसी डिस्टिंक्शन तेणु एड कर बुक रे
आउ को पार्ट रे देथिबो ताको मु चेक करनी बट देइची बुक रे देइची किमा अलगा को सोर्स रे अछि तमे देखिबो नियाति अछि ओके तार मीनिंग अछि तापरे प्रोडक्शन प्रोडक्शन बहुत हेउथला कोन पे ना प्रोडक्शन जदि हम देखिबा सेतबल को आयरन ब्लॉक शेयर बढ़िया से यूज होतला इरिगेशन फैसिलिटी भी थिला केटल वेल्थ मान को प्रिजर्व करके रखा होतला तो प्रोडक्शन भी बढ़ुतला टैक्सेशन जो थिला एग्रीकल्चर को लेकिन 1/4 टू 1/6 जे जति की प्रोड्यूस होतला तार सेति की भाग से टैक्स दोतले आ ऊपर इको माने टेंपरेरी टेनेंट ताको कहा जाउतला टेंपरेरी टेनेंट माने जो भाग चासी हमें जो कहू ओके टेंपरेरी टेनेंट आ वाटर टैक्स जो दोतले ताको उद्रंग कहा जाउतला उद्रंग वाटर टैक्स को उद्रंग कहा जाउतला क्लॉग टैक्स को भत भूक कहला भत भूक पीजेंट मान को फर्स्ट लेबर एड कर फर्स्ट लेबर से एक्जिस्ट था फर्स्ट लेबर को लेकिन 2018-19 गोटे क्वेश्चन आसाला यूपीएससी तो बिस्ती मान फर्स्ट लेबर तो फर्स्ट लेबर जो थी पीजेंट मान को भी फर्स्ट लेबर एड कर देखी गला कल फर्स्ट लेबर को मान को एड करते तुम देख देन कौन लिखी मन पड़नी ठीक अच्छे तुम्हें जी से एग्रीकल्चरल पार्ट को जीव से देखिए मैनेज करते जो एग्रीकल्चरल एक्सपेंशन को देखा एग्रीकल्चर लैंड गुडा को एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट को मैनेज करते जिन लिखाई तो छाड़ देन अदर टैक्सेस आउ किसी किसी टैक्स कलेक्ट होता जमी क्षिप्त जोटा कि सेल टैक्स कौचे जिन बिक्री कला टैक्स कौचे परचेज टैक्स कि सेल टैक्स कौचे आउ उपखित एटा गोटे एडिशनल टैक्स से किसी ना मानते जमीन कौचे सेस से सेस सरचार्ज पकोचे से गुड़ा पड़ूगा क्षिप्त सेल टैक्स मन रख ट्रेड जो थी ट्रेड टा एक्चुअली डिक्लाइन ओके ट्रेड डिक्लाइन कौन पे डिक्लाइन कौन पे ट्रेड फास्ट जिन रोमन मानते एक्चुअली आगु बहुत सारा जिनस इंडिया रु एक्सपोर्ट होगी जाऊला रोमान मैंने इम्पोर्ट करते बहुत किंतु जिते रिंग शिखीगले सिल्क वर्म रिंग शिखीगले से दरकार है तो कौन आम एक्सपोर्ट करपेसन छाड़देले बहुत सारा फार्म जो लैंड थी धीरे धीरे कौन है अक्युपेसनाल चेंजेस आसला डिफरेन्ट डिफरेन्ट अक्युपेसन को आसे लोक मैंने अलग अलग अक्युपेसन को गोल्ड कॉइन जो इश्यू होता गोल्ड कॉइन रो इश्यू से देखिए बहुत सारा कमी जाइए कौन पे ट्रेड ही हो नाला तो गोल्ड कॉइन के कौन पे इश्यू करेंगे तो एमती गोल्ड कॉइन को देखी दिनार जो गोल्ड कॉइन रो क्वालिटी भी कमी जाइए गोल्ड कॉइन रो क्वालिटी भी कमी जाइए गुप्त एज रे कुषाण एज रे देखिए गोल्ड कॉइन रो क्वालिटी बहुत बढ़िया था कौन पे एलॉय बहुत कम दौड़ा कि एलॉय देख लेस गोल्ड मोर एलॉय कौटी गुप्त टाइम कुषाण टाइम बहुत सारा एलॉय मान प्योर था से ट्रेड रे बहुत सारा लॉस होला इस जिन सब हमर कोन होला ट्रेड वाज डिक्लाइन किंतु सही टाइम रे गिल्ड बा मर्चेंट मान क्लास ना नहीं तो गिल्ड माने बा मर्चेंट माने किछि किछि फिलैंथ्रोपिक एक्टिविटी करतले टेंपल कंस्ट्रक्शन करतले टाउन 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 रे किछि किछि एडमिनिस्ट्रेटिव पार्ट टू टाउन टाउन रे किछि किछि कंट्रीब्यूशन करतले ई सब जिनस माने करतले तो जदि हम देखिबा ए टाइम रे इकोनॉमी रे टैक्सेशन रे देखियो बहुत सारा टैक्स एटी पडजु वाटर टैक्स ई सब डिफरेंट क्लॉग टैक्स अरे भाई तमे तो 1/4 टू 1/6 नेलो पुणी आथरे कोन एटी फर्स्ट लेबर भी पुणी करउचो वाटर टैक्स नउचो क्लॉग टैक्स नउचो सब टैक्स नउचो हां नहीं तो इंक्रीज इन लैंड टैक्स लैंड टैक्स भी बढे होला बट आउ डिक्रीज इन ट्रेड एंड कॉमर्स कोन हला कमी गला सेति पई इकोनॉमी कोन हला डिक्लाइन हे गला गुप्त एज तो इकोनॉमी ऊपर ओवरऑल आइडिया तुम जान लो ये सब जिन इकोनॉमी विषय तुम लिखी पार आउ डिफरेंट टाइप लैंड थिला से लैंड देखो चैप्टर टाइप लैंड थिला तो से चैप्टर लैंड जो देखा खिलो खिलो माने अनटिल लैंड जो हल कर अनटिल लैंड सेकेंड है अप्रहत जोटा कि कल्टिबुल खाली पड़ूगा कल्टिबुल वेस्ट लैंड आउ अप्रूव्ड ओके अप्रूव्ड होला अनसेटल्ड लैंड जोटा कि मानते सेटलमेंट नथिले बहुत मानते खाली पड़ूगा पूरा खाली पड़ूगा एटा कौन कल्टिवेबल थिला आउ गोटे भास्तु भास्तु मानते भास्तु आउ अप्रोद उल्टा पल्टा भास्तु रे कौन हैबिटेट मानते लोक मैंने रोते अप्रोद खाँ खाँ एरिया जो थिला ओके
तापरे किछि किछि टर्म अछि पतक पतक देखिबो बडो लैंड एरिया को हम पतक कहउछे 68 एकर गोटे जगह को हम पतक कहउछे आ पुस्तपाल पुस्तपाल माने जे लैंड ट्रांसफर रिकॉर्ड मैनेज करथला ताको हम पुस्तपाल कहउछे देन सोल्की को सोल्की को सोल्की को माने शुल्क बा टैक्स जे कलेक्ट करथला ताको सोल्की को कहउथला ओके तो ए टर्म मुडा को मन रखियो गुप्त सोसाइटी सोसाइटी में बहुत सारा कंपोनेंट रहइबो ना नहीं फर्स्ट हम देखियो ब्राह्मण मानु को देखिबा तापर फॉरेनर माने आसले ताको देखिबा तापर आउ कोन कोन सब होला देखियो शूद्र मानकर डेवलपमेंट बा शूद्र मानकर स्टेटस देखिबा ओमेन मानकर स्टेटस देखिबा ए सब जिंस देखिबा तो सेथिमे देखो फर्स्ट देजी सुप्रीमेसी ऑफ ब्राह्मण सुप्रीमेसी ऑफ ब्राह्मण ऑब्वियसली कंटिन्यू हला आउ इंक्रीज भी हला खाली कंटिन्यू न हला इंक्रीज भी हला तो केमति ना लैंड ग्रांट ताको मिलला गुप्त किंग माने गुप्त माने जेतु वैश्य थिले तो जदी समान को ब्राह्मण मान को सटिस्फाई न करबे कोन हो तो समान को लेजिटिमेसी आसीबो नी ना नहीं तो सेति पई ब्राह्मण माने कोन कहले ना माने भगवान को अवतार ओके तो इनती समान माने म्यूचुअलिज्म करले ये याको सटिस्फाई करला से ताको सटिस्फाई करला माने ब्राह्मण माने राजा को सटिस्फाई करले जे तुम भगवान बोली तुम भगवान किंतु राजा कहले जे तुम माने तुम जो कहउछो से तुम खुशी नै जाओ तुम जागा नै जाओ तो एई सब जिंस को नै कि गुप्त किंग मानकर लेजिटिमेसी बा से माने कोन करथले ना लेजिटिमाइज करथले ताको पोजीशन पोजीशन ऑफ गुप्त एम्पायर तो ब्राह्मण माने सब ब्राह्मण माने को विषय देखिलो देन नेक्स्ट देखो एई टाइम रे फॉरेनर माने बहुत आस्थले तो गुप्त एज रे जो तमे देखिथियो जो फॉरेन इन्वेशन जो हिदला इंडो ग्रीक माने आसले तापर सको माने आसले डिफरेंट डिफरेंट फॉरेन इन्वेशन हिदला तो ऑब्वियसली कोन हो तांको से गुप्त सोसाइटी माने को सहित मिसि जाइथिले समान सो असिमिलेशन ऑफ फॉरेनर्स देन ट्राइबल कम्युनिटी माने को ऑब्जर्व माने ट्राइबल कम्युनिटी माने ब्राह्मणिकल सोसाइटी रे ऑब्जर्व हो गेले कोन भई ना ब्राह्मणिकल सोसाइटी और ट्राइबल कम्युनिटी समदि किसी आउ डिफरेंस बेसी नथिला सो ट्राइबल कम्युनिटी माने जो थिले से माने ब्राह्मणिकल सोसाइटी माने को अडॉप्ट हो गेले माने सपोज देखिबो एबे जदि हम देखिबा एसटी माने अछंती ओडिसा रे बा हमरो सोसाइटी रे एसटी माने भी अछंती ब्राह्मण माने भी अछंती ब्राह्मण माने पूजा करछंती एसटी माने पूजा करछंती तो से माने कोन असिमिलेशन माने मिसि गले से माने माने का सहित ब्राह्मणिकल समाज सहित से माने ऑब्जर्व हो गेले तो ए पार्ट को तमे एटा बडे फीचर लिख पारिबो देन शूद्र आ ओमेन मानक विषय बहुत सारा जिनस तमे जानिबो शूद्र मानक विषय देखो शूद्र माने तांकर पोजीशन कोन हला ना टिके बढ़ला तांकर पोजीशन इंप्रूव हला ओके केमती ना जदि हम देखिबा समान को अलाउ करा होला रामायण पढ़ी पारिबो कोली कहले तमे लाइब्रेरी रामायण स तमे सुनि पारिबो आगु रामायण सुनि जाबे भी तांको अलाउ नथिला तापरे डोमेस्टिक रिचुअल तमे करि पारिबो ठीक अछि खुशी गले समान तापरे तमे भगवान को पूजा करि पारिबो तो कृष्णा गॉड को समान पूजा करि परले तो पर्टिकुलरली हम जो देखिबा शूद्र मानको 7th सेंचुरी सुधा ओडे नुवा स्टेटस मिलि गला समानको एग्रीकल्चरलिस्ट बोली कह गना बट तथापि कोन थिला अनटचेबिलिटी थिला तो अनटचेबल के थिले ना चंडाळ बोली ओडे आउट कम्युनिटी स्टार्ट हे थिला चंडाळ मानको अनटचेबल बोली कहतले तो शूद्र सेपरेट हे थिला चंद्र को चंडाळ मानको कोन अनटचेबल कहतले तो अनटचेबिलिटी जो थिला जो माने शूद्र मानकटु भी हीन थिले शूद्र मानकटु भी तळ लेवल ले थिले समानको अनटचेबल को आगला और अनटचेबिलिटी वाज इंटेंसिफाइड ड्यूरिंग गुप्त सोसाइटी गुप्त एज नेक्स्ट कोन ओमेन ओमेन माने बेसिकली आगुरु हमें देखितले रिग वैदिक पीरियड रे ओमेन मानकर स्टेटस वाज इक्वल टू मेन धीरे धीरे तांकर पोजीशन डिटेरियरेट हला पुनी बुद्धिजिम जैनिजिम जेतो आसले समाने किछि किछि नॉन हे गले बा बुद्धिजिम को अडॉप्ट करले से तबल को समदी किसी डिफरेंशिएशन नथिला एई टाइम रे कोन हला ना अपर माने लॉयर लॉयर लेवल फीमेल माने थिले किसी अपर लेवल फीमेल माने भी किसी थिले तो अपर वर्ण फीमेल जो थिले से मानन को रेस्ट्रिक्शन करा गला ओके रेस्ट्रिक कर दिया गला बट लॉयर लॉयर मानन को समदी किसी रेस्ट्रिक्शन नथिला तो एटी देखो समानों को बहुत सारा जिनस कौन है कंडीशन अमेन मानकर कंडीशन डिटोरिएटेड है
कौन डिटोरेट कौन गुप्त एज रे अमेन माने समाने पूरा लाइवलीहुड पे पूरा डिपेंडेंट हो जाउतले का सहित मेन मानको तांकर पति मानको ऊपर से माने डिपेंडेंट हो जाउतले तो ऑब्वियसली पति माने राज करिवे ना नहीं घर को आणुची तू था रोसई कर तो एडा हला तो प्रॉपर्टी राइट भी तांकर नथिला अमेन मानकर प्रॉपर्टी राइट नथिला किंतु स्त्री धन ऊपर अधिकार थिला स्त्री धन माने कोन के कहि परिबो तो मैरिज टाइम रे जोडा तांरो मैरिज टाइम रे जोडा मिलियो ओके तले विद्या जानि छ तले ठीक अछि तो बाहागर बळ को जो जौतुक मिलिवो सेही जिंस ऊपर तारो अधिकार होतला ओके स्त्री धन ऊपर तारो अधिकार होतला तापर पर्दा सिस्टम नथिला ओके तापर सती सिस्टम भी प्रिवेल करतला यही सब जिन तमें आड कर तमें देखियो विलेज विलेज मान टेम्पल मानक गणिका गणिका मान थे जदिओ से ब्यूटीफुल थे ब्यूटी थे मैंने बहुत सुंदर थे कि स्पेशल पोजिशन से मिल ना स्लाब टाइप रिहेव ओके स्लाभेरी भी से टाइम एक्जिस्ट कर स्लाभेरी स्लाभेरी मान कौन ना दास जो आम कहे तमें देख तमें निजे थो कि मानते दस वर्ष पूर्व को पल दस वर्ष बार वर्ष पंद्रह वर्ष आगक पढ़ पछक पढ़ देख तुम मान गाँ गुड़ भी देख घर चाष चाकर पाकर रोते ना नहीं कि देखुच कि एवं ना तो सही भाया मान डोमेस्टिक सर्वेंट हिसाब से स्लाभेरी कंटिन्यू चलता मान चलता ओके तो सोसाइटी विषय तुम जान लापर रिलीजन को देख रिलीजन को लेकिन जो देखा रिलीजन को लेकिन तुम कौन कर ये मुझे जस्ट कौन कर बहुत सारा जिनस लिखाई बट रिलीजन को लेकिन सेमती क्वेश्चन आसवनी प्रिलिम तेणु रिलीजन को लेकिन मेन क्वेश्चन आसोब ये डायमेनसन को तुम कवर कर तो ब्राह्मणिकल आइडियोलोजी कंसोलिडेशन है कंसोलिडेशन मैंने कौन ब्राह्मणिकल आइडियोलोजी डिफरेन्ट डिफरेन्ट सब आसला कौन तुम कहीपर वैष्णवीजी शैवीजी ये सब जो आइडियोलोजी कंसोलिडेशन कंसोलिडेशन होता तापर नुआ टर्म गोटे आसला भगवती जी ओके भगवती जी को बेस आडप्ट कले लोकाल कल्ट भी थे लोकाल कल्ट मैंने आम जमी ठाकुराणी पूजा करे गाँव गुड़े तो लोकाल कल्ट भी से डेवलपमेंट होते पॉलिसी ऑफ टॉलरेंस जदिओ सेमती किसी मानते पर्टिकुलर रिलीजन को आम से देखु ना देख सब टाइप रिलीजन को टॉलरेंस क्या किसी रेस्ट्रिक्शन ना तंत्री जिम भी टाइम डेवलपमेंट होता तंत्री जिम ओके तो यही रिलीजन को लेकिन एति जिन मन रख तुम आड कर तुम आड कर पार से बुक रे अच्छी इजिली आड कर डायमेनसन तुम आड कर ओके गुप्त लिटरेचर है फ्यूचर है मेन इम्पोर्टेंट कि प्रिलिम देख कालिदास कंट्रीब्यूशन बहुत इम्पोर्टेंट तो कालिदास विषय में लिखिले आ जो कालिदास जो जो मैंने लिटरेरी पर्सन अच्छा टेबुल एग्जाम मान तुम एमती ओके मुझे देखिए ये तुम मन रख डिफरेंट डिफरेंट मुझे दौर तुम देखे आउट इम्पोर्टेंट जिन कौन पांचटा महाकाव्य टाइम होता पांचटा महाकाव्य से कालिदास भी किसी तो पांचटा महाकाव्य कौन था देखा देखो ये पेज रे लिटरेचर रे सब जिन लिखाई ये पेज टाक तुम पढ़ीद निजे माइंड मैप कर कालिदास जो लिखी देख पोएम सब देखी आम कौन कौन मेघदूतम कुमार संभव रघुवंश ऋतु समार आ ड्रामा है रेस्ट पार्ट गुड़ा सब ड्रामा ओके तो ये पार्ट तुम देख लिखाई इंपोर्टेंट वर्क कालिदास मैंने सपोज तुमको क्वेश्चन आसो जे व्हिच ऑफ द फॉलोइंग वर्क ऑफ कालिदास डिपिक्ट विष्णु एज द ओरिजिन एट एंड ऑफ द यूनिवर्स कौन हम रघु वंश तेनाली क्वेश्चन आसे तार डिटेल तुमको मन रखे पड़ो तापरे जो अदर अदर जो अदर पर्सनालिटी माने जो लिखी जमी शूद्रक मृचकटिकम लिखी कौन थेम टा कौन मन रख विषय लिखी देन विशाखा दत्त अथर मुद्रा राक्षस देवी चंद्र गुप्तम भैरवी ओके सांस्कृत काव्यर रिटर रईटर
दंडिन काव्य दर्शन आउ दश कुमार चरित्र राइटर अमर सीमा अथर सांस्कृत लेक्सिकन अमर कौशा पढ़ी जो मैंने नवरत्न पार्ट ताकु तुम जान जो मैंने नवरत्न नहीं सेपरेटली मन रखी मेन्थ अथर हया ग्रीवेल द ओके विष्णु शर्मा पंचतंत्र लिखिंट भट्टी अथर रावण बध भाषा भाषा कौन लिखिंट मध्यम पाग एंड दूत दूत वक्य बाल चरित एंड चारुदत्त पांचटा महाकाव्य मुझे कहती पांचटा महाकाव्य लिस्ट दी देख रघुवंशम कुमार संभवम दिटा कालिदास भैरवी लिखते किराटर युनम यहाँ मन रखिए बहुत इंपोर्टेंट भैरवी लिखते किराटर युनम दे शिशुपाल बध अफ माघ माघ लिखिंट जो थे शिशुपाल कृष्ण तक स्टोरी अच्छी देन नैसीदीय चरितम बाय श्रीहर्ष ऑन द लाइफ ऑफ किंग नाल एंड क्वीन दमयंती ओके तो एमती लिटरेचर पार्ट को तुम निजे देखिए लिटरेचर इतनी तुमको आर्ट करने पड़े गुप्त आर्ट एंड आर्किटेक्चर गुप्त आर्ट एंड आर्किटेक्चर तुम देख आर्ट एंड कल्चर तुम बुक जिन लिखाई कितु एथे बुक तुम जी देखी जिन आड कर बेसिकली कतरा थीम को लेकिन कही फास्ट जिन तुम जान गुप्त एज रे कौन कौन मेजर डेवलपमेंट होता तुम्हें कहींपर कौन ना टेम्पल आर्किटेक्चर तो टेम्पल आर्किटेक्चर फास्ट टाइम कंक्रीट स्ट्रक्चर होता जोटा कि नगर स्टाइल इमरजेन्स होता फ्लाट रूफ स्क्वायर टेम्पल फ्लाट रूफ स्क्वायर टेम्पल माने आउ एमती शिखर फिखर नथिला गुप्त एज रे जस्ट फ्लाट सेप ही टेम्पल आसला जो थे विष्णु इमेज रखा होता एग्जांपल भितरगांव टेम्पल कानपुर स्टोन स्कल्पचर ऑफ नारायण गोटे टेम्पल होता कौन दशावतार टेम्पल देवगढ़ तो यही सब एग्जांपल कौन विष्णु को अर्शिप विष्णु को चीफ डेटी हिसाब से रखा होता आउ गोटे विष्णु टेम्पल तिगारुआ जोटा कि एमपी अच्छी मध्यप्रदेश अच्छी पार्वती टेम्पल गोटे अच्छी नचनाकुटेर एमपी अच्छी सिचुएशन ठीक नुहे रुन अच्छी मानते ठीक से मेन्टेन कराऊना तो ये टेम्पल गुडा कौ जगार अच्छा जस्ट मन रखिए जमी मुझे नाचनाकुटेर कौटे अच्छी एमपी अच्छी तो भितरगांव टेम्पल कौटे अच्छी कानपुर अच्छी तो एक्जाक्टली जिन मन रख टेम्पल आर्किटेक्चर देख ल देन गोटे गोटे लोकेशन बहुत इंपोर्टेंट मथुरा बहुत सारा जिन डेवलपमेंट होता अजंतर बहुत सारा डेवलपमेंट होता तो मथुरा देख सुलतानगंज बुद्ध स्कल्पचुरल डेवलपमेंट पोस्ट मोरियान पीरियड बहुत सारा होता गुप्त एज तुम देख नितिन सिंह ने सुलतानगंज बुद्ध लिखाई आखि लिखाई ना सुलतानगंज बुद्ध बहुत इंपोर्टेंट तापर विष्णु अवतार विष्णु अवतार को लेकिन बोर मैन लायन नृसिंह अवतार जो आम कहे डुआर वसुदेव कृष्ण एम स्कल्पचर भी तुम मथुरा पाइब तीर्थंकर जो अच्छा तीर्थंकर मैंने बसी स्टोन इमेज भी तुम पाइब ओके तो मथुरा ये सब जिन तुम पाइब सेमती अजंता अजंतार कौन कौन अच्छी अजंतार जदि आम देख 28 केव अच्छी 28 केव रु 28 है मकट 23 है मकटक मान कर आँचटा किए कर सातवाहन कर मन रखिए किए किए पैट्रोनाइज करते अजंता केव को मकटक आउ सातवाहन अजंतार मेजर फीचर कौन ना बुद्धंकर बोधिसत्वंकर जटक मानकर नारेटिव सीन को डिस्क्राइब होती फ्रेस्को पेंटिंग टेक्निक से यूज होती डेली लाइफ एवरीडे डेली लाइफ जो लाइफ स्टाइल गुडा मेनसन होती रिलीजियस सीन जदि देखिबो एठी अप्सरा मानको देखिपरिबो गांधर्व मानको देखिबो यक्ष मानको देखिपरिबो आउ अजंतार फीचर बहुत इंपोर्टेंट फीचर कौन ना जो कलर अच्छी लस्चरस कलर जो कलर से यूज होती एबे भी से कलर एबे भी अच्छी ओके तो केबे भी वाइंड आउट है से कलर तो एटा बहुत इंपोर्टेंट फीचर अजंतार सेमती गुप्त पोएम तुम देख रूलर मानक एक्टिविटी तुम देखिपरिबो केव आर्किटेक्चर केव आर्किटेक्चर तुम देख एलिफेंटा केव तुम एग्जांपल नहीं पार लॉर्ड शिवम को लेकिन एलिफेंटा केव अच्छी एलिफेंटा केव रे बुद्ध डिफरेंट मुद्रा सब मेंशन होती अभय मुद्रा बहुत सारा मुद्रा अच्छी बुक देख तुम कौन अच्छी नितिन सिंह ने अच्छी आउ किछि किछि एडिशनल तुम जब स्कल्पचर सब देख ए टाइम पीरियड रे बामियान बुद्ध जो थिला बामियान बुद्ध तुम जानिथिबो कोडी अछि अफगानिस्तान रे अछि बामियान बुद्ध तुम पाइबो देन कृष्णा कोन करथले ना इफर्टलेसली गंधमार्दन माउंटेन को टेकी धरथले त
तार फिगर तुम देखी पाइब तापरे आउ गोटे देख विष्णु रेस्क्यू करते लोक मान वाटर वाटर जो पशि आसाला रेस्क्यू करते आर्थ को रेस्क्यू करते एमपी पाइब बेदिशार ओके तो ये सब जिन जो जिन तुम बुक अच्छी सब जिन मेनसन तुमको बुक पढ़ा दरकार नहीं मो कथ तुम शुच बुझी पार्च आ बुक पढ़ा दरकार नहीं आर्ट एंड आर्किटेक्चर को नहीं तापरे गुप्त एज रो लास्ट पार्ट बोधे साइंस एंड टेक्नोलॉजी हाँ ये पार्ट टा लास्ट पार्ट तापरे हमें खाई सरला परे 10-15 मिनिट परे याकु हमें स्टार्ट करिवा तो नेक्स्ट 5 मिनिट इठे हमें डिस्कस करिवा कोनो साइंस टेक एंड इन गुप्त एज टाइम रे साइंस एंड टेक्नोलॉजी रो केमिति डेवलपमेंट होइतिला तो गुप्त एज जदि हम देखिवा तीनटा जिनस को लेके हमें पढिवा ओके फर्स्ट जिनस होला मैथमेटिक्स एंड एस्ट्रोनॉमी रो कोन डेवलपमेंट होइतिला गुप्त एज बहुत इंपोर्टेंट तापरे नोटेबल पर्सनालिटी मानक विषय पढ़ जमी आर्यभट्ट बराहमिहिर ब्रह्मगुप्त थर्ड है मेटालोजी मेटालोजी डेवलपमेंट होता फास्ट आम देखा मैथमेटिक्स एंड एस्ट्रोनॉमी मैथमेटिक्स को जो रिलेट करवा इट इज ओरिजिनेटेड फ्रॉम स्थूलभ सूत्र इज ए पार्ट ऑफ श्रौत सूत्र सूत्र आम पढ़ी वैदिक लिटरेचर रे ओके तो से सूत्र जो था से सूत्र जो सुलभ सूत्र थी कौन होता ना जिते बड़े सैक्रिफाइस होता वैदिक सैक्रिफाइस सपोज ये अश्वमेध यज्ञ हम बाजपेय यज्ञ हम ये गोटे कौन हम हम लगे कुंड लगे ना ना कुंड को मेजरमेंट करने के बड़ रही किए बस रूल यू रूल को कौट मेनसन होता सुलभ सूत्र मेनसन होता तो से देख इट इज द मनुआल फर प्रिपेरेसन अफ वैदिक सैट्स फर रिचुआल टू बी परफर्म सो यू कौन होता ना जेमेट्री इनिशिएशन होता जेमेट्री डेवलपमेंट है जेमेट्री परे परे कौन है ना मैथमेटिक्स रो ग्रेजुअली डेवलपमेंट है ला। तो ये जो स्थूलभ सूत्र चार्टा टाइप रहा तो चार्टा टाइप जानवा दरकार ना कि किए किए डेवलपमेंट करते मन रख बध्यायन बुध्यायन मानव अपसंभ अपस्तंभ आट्यायन जेमेट्री परे कौन है ना पाइथागोरस थ्योरम धीरे धीरे स्टार्ट से पाइथागोरस थ्योरम जो कहे पाइथागोरस थ्योरम किए कहीपर जल्दी जल्दी कह पाइथागोरस थ्योरम कौन हाई स्कूल में पढ़ स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर इक्वल टू एच स्क्वायर ओके बी बी एच तो पाइथागोरस थ्योरम बुध्यायन 600 बीसी रे से देथिले 600 बीसी माने कोडा गुप्त एज तापरे गणित शास्त्र आसला गणित शास्त्र रे कौन रहला कौन रहला ना डेसिमल प्लस वैल्यू सिस्टम 0 10 जो डेसिमल जो रहउची तो सही जिंस को रखा गला इट इयर डेवलपमेंट हला तापरे ताकु नहीं की जो बुक लेखा है इतला ताकु कौन कहा गला यौवन जाटक ओके यौवन जाटक तो याकु किए लिखी थे किए फाउंड करते ना स्पुजियो बाजो लेखा है देखो थर्ड सेंचुरी सी रे बट एथरे प्रॉब्लम कौन थिला ना देयर वाज नो मेंशन अबाउट जीरो जीरो रो मेंशन नथिला तो सबसिक्वेंटली जेतबेले बराहमिहिर पंच सिद्धांतिक लेखिले सेते बेलकु जीरो रो यूज हला जीरो को सिंबल हिसाब रे यूज करा गला जीरो को नंबर हिसाब रे भी यूज करा गला तो एटा कोन मैथमेटिक्स रो इवोल्यूशन तमे कहि परिबो तापर आमे देखिबा डिफरेंट नोटेबल पर्सनालिटी मानकर नाम मन रखिबा तमो काम कोन किए कोन लिखितले ताकु लिखिबो तो आर्यभट्ट 1 जे थिले से तीनटा बुक लिखितले फास्ट आर्यभट्टीय देन आर्यभट्ट सिद्धांत और सूर्य सिद्धांत तो कौन कौन लिखते तुम डिटेल चेक कर इवेन आर्यभट्ट को लेकिन गोटे लंग क्वेश्चन भी पड़ी पारे आर्यभट्ट कंट्रीब्यूशन मैथमेटिक्स डिस्क्राइब कर कहले भी तुम दस मार्क क्वेश्चन अटेंड कर पार जी इनफर्मेशन से बुक रे तेनाली तुम ट्राए कर कंट्रीब्यूशन अफ आर्यभट्ट लिखा ओके तो बढ़िया से पॉइंट वाइज तुम इजिली लिखिपर सेमती बराहमिहिर ब्रह्मगुप्त महावीर भास्कर टू भागवत पालकप्य धनंतरी काश्यप एम विषय आ गए सुश्रुत एम विषय कौन कर मैंने कौन लिखी जस्ट खाली आड कर डिस्कस करूनी तुम जस्ट आड कर क्वेश्चन पड़ो कल जो आम डिस्कस कर क्वेश्चन से तो आंसर देवाई पड़ो तुम ओके तेणु यार कम तुम कर तापरे लास्ट ला मेटालोजी मेटालोजी रे आम देखा कौन ना बुद्ध ब्रॉन्ज इमेज तुम देखा पाइब
तापरे आयरन पिलर जो थिला आयरन पिलर रे लेखा हितला मेहरुली दिल्ली रे यार इंस्क्रिप्शन तो मैं देख पा रही हूँ देन कॉलर जो मेकिंग हो थिला सेटा उटे इम्पोर्टेंट टेक्नोलॉजी तो सही सब जिन सारा डेवलपमेंट है थिला सो साइंस एंड टेक्नोलॉजी इन गुप्त एज कहले ए सब ओके तो ए सब जिन सब को तुम्हें मन रखिया भी ट्राई करो सो विद इन 1 आवर के 18 मिनट्स हमें पढ़ गुप्त एज ओके तो तुम्हें जदि मन रखी पार न अगेन ए वीडियो को काली देखिबो मो शेयर कर देबी से वीडियो तो ताकु देखी कि तुम्हें मन रखिया पे ट्राई करियो और गुप्त एज रु पक्का गोटे क्वेश्चन आसीबो 100% ओके तो एबे केते आइछि 10टा 10:35 रे हमें स्टार्ट करिबा नेक्स्ट पार्ट बहुत इंपोर्टेंट पार्ट Early medieval India, the age of regional configuration. हमें पूरा directly पढ़ेगा गुप्त एज के बारे स्टार्ट इतना 300 को स्टार्ट इतना 300 टू 1000 जाए हमें 700 वर्ष और हिस्ट्री हमें आज ही पढ़ेगा पढ़ा पढ़ ले 600 जाए आउ बाकी पट्टा आज पढ़ेगा ओके सो ये इतनी की तब हमें डिस्कस करेगा किस टाइम पर ओके तो जी खाई ना खाई दियो 10:35 में पुनः स्टार्ट करेगा तो एबे हमें डिस्कस करिबा सुबह हो जी तो विद्याधर आज्ञा सर तो नेक्स्ट चैप्टर में डिस्कस करिबा अर्ली मेडिवल इंडिया तो कोन पे कह जाउ छी द एज ऑफ रीजनल कॉन्फिगरेशन ना हमें देखितले कोन मौर्यन एम्पायर बहुत सेंट्रलाइज थिला माने पूरा होल इंडिया को रिप्रेजेंट करथिला ना नहीं तापर गुप्त एम्पायर किछि पार्ट रे ट्राई करथिला किंतु सबसिक्वेंटली सेंती किसी यूनिफिकेशन है ना थला टिल कते जाए कोई पर वो मुगल एज की मात में दिल्ली सुल्तानेट जाए तो सेत्र कौन होतला ने रीजनल रीजनल किंगडम ऊपर से माने नीचे फोकस करतले सेंती यूनिटी आसे ना थला इंडिया रे तो ए पार्ट को बुझिया पे देखो फर्स्ट हमें देखितले प्री हिस्टोरिक एज सेठी हमें देखिले पैलियोलिथिक मेसोलिथिक नियोलिथिक चालकोलिथिक एज देखिले इंडस वैली सिविलाइजेशन देखिले एटा कौन नदन पार्ट कथा आम कौचे महाजनपद आसला महाजनपद मगध आसला मगध पर फरेन इन्वेशन आसले किए पर्सियान मासिडोनियान इंडो ग्रीक शक कनिष्क एपटे आसले सबसिक्वेंटली गुप्त सहित मर्ज कले जमी मगध में हरिवंश डायनेस्टी शिशुनाग डायनेस्टी मौर्य डायनेस्टी शुंग डायनेस्टी कन्व डायनेस्टी एम पुणी आसिमिलेसन मिसिकी पड़े गुप्त रे मिसले तो गुप्त नदन पाट्रे आउ भकटक सदन पाट्रे भकटक सदन सातवाहन को रिप्लेस कला एठी हमें अगेन देखो साउथ इंडिया में जो देखिया जदी साउथ इंडिया को देखिबा मेगालिथिक आसला मेगालिथिक पर संगम एज पर सातवाहन पर भकटक भकटक गुप्त पढ़ले हमें तापरे भकटक एम्पायर कौन है ना स्टार्ट हबारे माने स्प्लिटिंग हबारे स्टार्ट हला तो डिफरेंट डिफरेंट किंगडम सब स्प्लिट हला जमती पुष्यवती हुणो हुणो माने किछि पार्ट रखिले गुप्त मानकर डिफरेंट डिफरेंट फिडोटरी हम देखिबा जे पुष्यवती जमती फिडोटरी जमती अलगा नदन पार्ट रे बहुत सारा फिडोटरी तांकर थिले ताको हम डिस्कस करिबा तो अराउंड 600 पाखा बाकी कोन हला ना 600 रु 750 आउ 750 रु 1200 नॉर्दर्न इंडिया रे कौन ला देखिबा आउ 750 रु 1000 आउ 1000 रु 1200 आमे देखितले कोन भकटक डायनेस्टी गुप्त एज परे परे भी थिला माने तमन आमे 750 रु 1000 आउ 1000 रु 1200 कोन सब सदर्न इंडिया रे डेवलपमेंट हितला देखिबा एडा एडा पर्टिकुलर नॉर्दर्न इंडिया कथा कहूची देखो 600 रु 1200 ए पार्ट टा भूल कहूची नॉर्दर्न पार्ट टा देखो साउथ पार्ट टा मु कहिनी नॉर्दर्न पार्ट रे 600 रु 750 किछि डायनेस्टी थिले 750 रु 1200 रे दीटा पार्ट पुनी तमे पढिबो कोन ना 750 रु 1000 1000 रु 1200 तो 1000 रु 1200 रे सेमति किछि बडो पावर नथिले स्मॉलर रीजनल किंगडम माने सीमित थिले तले नॉर्दर्न इंडिया रे किए सब राज कले पुष्यभूति माने राज कले माने पुष्यभूति
पुष्यभूति जो मैंने थानेश्वर थिला तंगर कैपिटल एग्जांपल हर्षवर्धन तो एमने सब स्टार्ट कले उपले बे आसला से बुझी परिबन। तो फर्स्ट देखो मु जो जिंस तुम मन कहली 600 टू 1200 टाइम भितरे नॉर्दर्न इंडिया रे हमें फर्स्ट डिस्कस कर छे नॉर्दर्न इंडिया रे को माने आसले नॉर्दर्न इंडिया रे फर्स्ट आसले 600 टू 750 जो पार्ट टाइम गोटे चैप्टर पढिबा 750 टू 1200 रे ताकु नेकी सेपरेटली पढिबा। तेणु फास्ट 600 टू 750 भितर पुष्यभूति मैंने आसे कैपिटल थिला थानेश्वर हर्षवर्धन विषय पढ़ा सेमती मुखरी किंग मैंने भी थे मुखरी किंग कनौज एस्टाब्लीश थे 750 परे परे कौन है ना नॉर्दर्न इंडिया रे ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल स्टार्ट है प्रतिहार मान आसिले प्रतिहार मान आसिले राष्ट्रकूट मान आसिले पाल मान आसिले तांको भीतर जो स्ट्रगल कह जाउछि कनौज को लेकिन तांको भीतर फाइट है ट्राई पार्टाइट स्ट्रगल कह गला 1000 परे परे 1000 परे परे 1000 टू 1200 सेम देखि डेवलपमेंट हे नथला आमे जतो काली जतो तुम एग्जाम हो पर दिन ता परे नेक्स्ट जतो पढिबा सते बळ को आमे मेमी डिस्कस करिवे सब किछि किछि पार्ट। तो नॉर्दर्न पार्ट रे कोटा इंपोर्टेंट पुष्यभूति डायनेस्टी बहुत इंपोर्टेंट आउ ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल बहुत इंपोर्टेंट बुझी पारल ए ए जो पेज को तुम यदि बुझी न पारिबो सबसिक्वेंटली पार्ट टू ताउ किछि कनेक्शन ही पाइबो नि तुम तुम ट्राई करो यदि बुझी पारन अगेन को कहबी ओके। तो नॉर्दर्न पार्ट रे हम देखिले पुष्यभूति मुखरी प्रतिहार राष्ट्रकूट पाल एंड स्मॉलर रीजनल किंगडम साउथ रे पुनी तार डिफरेंस को देखो साउथ इंडिया रे कौन है ना 600 टू 750 जाए को माने रूल कले पल्लव चालुक्य पांड्य पल्लव माने को आड़ी थिले पल्लव ऑफ कांचीपुरम कांचीपुरम एपटे अछि पल्लव ऑफ कांचीपुरम ओके सेमती चालुक्य ऑफ बादामी माने ए पट्टा चालुक्य ऑफ बादामी बादामी माने कर्नाटक बातापी जोटा ताकर कैपिटल आउ पांड्य ऑफ मदुरई पांड्य ऑफ मदुरई आमे पांड्य देखो बहुत आगरु पढुछे चोल चेर पांड्य पढुछे तो एटा एथरे एते सब डेवलपमेंट हे नथला सबसिक्वेंटली ए मानकु कवर करला किए डिक्लाइन हला ए माने सब डिक्लाइन हले का पकरे चोल पकरे। तो चोल पार्ट रे आमे काली डिस्कस करबा मु ताकु कलेक्ट करिनी चोल कु नेकी सब किछ डिस्कशन करिनी आज केते जाय पढिबा ना पांड्य ऑफ मदुरई जाय माने गोटे पीरियड रे आमे देखिले कोन ना 600 टू 750 भितरे नॉर्दर्न इंडिया रे एपटे हर्षवर्धन रहउछन्ती पुष्यभूति डायनेस्टी रहउछन्ती एपटे पल्लव चालुक्य पांड्य रहउछन्ती ए पार्ट पढिबा आउ ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल आमे पढिबा तापरे रेस्ट चोल पार्ट आमे काली पढिबा काली रिविजन कला बळ को मु डिस्कस कर देबी 15 20 मिनिट्स लागिवो एतिकी ओके। तो नॉर्दर्न इंडिया रे अगेन देखो पुष्यभूति माने थिले कौन 35 कहले 35 कहले तुम 40 42 रे आछो सब जल्दी खाई पन्नो। तो पुष्यभूति ओके पुष्यभूति मुखरी मैत्रक एमाने सब नॉर्दर्न इंडिया रे थिले जो माने की गुप्त मानकर फ्यूडोटरी थिले को पट्टा में पडुचे 600 टू 750 तो फ्यूडोटरी ऑफ गुप्त एमाने सब थिले मन रखिबो। एबे आमे पढिबा पुष्यभूति ऑफ थानेश्वर पुष्यभूति ऑफ थानेश्वर जदि आमे देखिबा ओरिजिन आमे देखिले कोन एमाने फ्यूडोटरी ऑफ गुप्त थिले खाली एमाने नथिले मैत्रक माने भी थिले पुष्यभूति माने भी थिले और मुखरी माने थिले। सो एमाने को बिषय आमे कोठु पाइबा जानिबा कोठु एमाने थिले बोली कि हर्षवर्धन जो बायोग्राफी अछि हर्षचरित हर्षचरित्र आमे पाइ परिबा से टाइम रे हुएनसांग भी आसते चाइनीज पिलग्रिम हुएनसांग भी किसी मेनसन कर देख मेगास्थेनिस फाइयान देखु कौन हुएनसांग। तो यही मानक अकाउंट रु आम पुष्यभूति मान विषय जानवा तो डिफरेन्ट किंग मान विषय जानवा डिफरेन्ट किंग मान विषय जानवा फास्ट इम्पोर्टेन्ट किंग पुष्यभूति मानक प्रभाकर वर्धन ओके सेकेंड किंग राज्यवर्धन आउ थर्ड हेले हर्षवर्धन प्रभाकर वर्धन सन हेले राज्यवर्धन ओके मन रखिबो राज्यवर्धन सन नुह हर्षवर्धन राज्यवर्धन भाई हेले हर्षवर्धन ताले टिके स्टोरी को मन रखिया पे ट्राई करो।
प्रभाकर वर्धन कौन करते ना मुखरी मान सहित मैट्रिमोनियल आलायंस रखते मान नुह मुखरी मान झी को बाहर मुखरी मान को निज झी को देते बुझेगा तो से झील ना कौन झील ना राजश्री राजश्री झील प्रभाकर वर्धन झील तेल राजश्री को मैरि करते किए मुखरी रिंग ग्रभ बर्मन ओके ग्रभ बर्मन एटा सिक्स सेंचुरी कथा तो देखिए जस्ट खाली से जानूर देख राज्यवर्मन ओके राज्यवर्धन पु राजा ता माने किए राज्यश्री किए भाई ना नहीं तो राज्यश्री सिंह भाई तो राज्यश्री भाई हेल्ला राज्यवर्धन इवेन हर्षवर्धन भी भाई ना नहीं तो राज्यवर्धन बेसिकाली देखा से कौ कौ आड़े से रूल करते मालुआ को से फास्ट हरई ना ना मालुआ को नुह राज्यवर्धन बेसिकाली कौन है ना ये जो मुखरी मान मुखरी मान सहित मुखरी आष्यवती मैंने गोटे सैड थी मालुआ तर कि देवगुप्त गोड़ किंग शशाक एम कौन करते ना ग्रभ बर्मन को मारिकी राजश्री को जेल रे रखी देते तो प्रभाकर वर्धन कौन करेंगे भौणी को रक्षा करने जी तो ये कौन करेंगे ना एम मिसिकी प्रभाकर वर्धन को हरदेवे ओके तो हरदेले ठीक अच्छे तो हरदेला कौन करेंगे ना हर्षवर्धन तार प्रतिशोध ने हर्षवर्धन कौन करेंगे ना तांकर भौणी को रक्षा करेंगे राजश्री को रक्षा करेंगे जदि रक्षा कर न था राजश्री कौन कर था ना सती सती दाह हेपी से जाऊले जस्ट से रक्षा कले हर्षवर्धन आउर से कौन है ना हर्षवर्धन एम्पायर को एक्सटेंड कले के कनौज टू ओडिशा ओडिशा जाए एक्सटेनसन आते ओनली 16 इयर एज होता हर्षवर्धन बुझेगा टी स्टोरी को बुझीपार तांकर ओपोनेंट मैंने जो थे मालुआर देवगुप्त गौड़ शशाक युवा मन रख राज्यवर्धन एक्चुअली मालुआ को मालुआर जो देवगुप्त को हरेले किंतु शशाक हरदेले राज्यवर्धन को हरदेले तो राज्यवर्धन को हरदेला कौन हम एम कंट्रोल रही तेणु हर्षवर्धन कौन कले ना राज्यवर्धन हारीगले कि मरीगले तो हर्षवर्धन तार प्रतिशोध ना राजश्री को उद्धार कले गौड़ मान हरेले तो ये देखा कौन हर्षवर्धन हर्षवर्धन विषय किसी जानवा हर्षवर्धन टाइटल आडप्ट करते शिलादित्य टाइटल से आडप्ट करते तो ये सब जिन हर्षवर्धन विषय देखा ये देख तर गोटे अच्छी कौन हर्षवर्धन डिफिट करते क्या ध्रुवसेन को डिफिट करते सो ध्रुवसेन किए जे बल्लभी किंग मान गुजरात आड़े गोटे जे किंग थे जोटी की नौसरी नौसरी ना नौसुसी कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन डिफीट करते मेंशन हर्षवर्धन किंतु को हरेले ठीक अच्छे मानते गौड़ आड़ को हरिकी कनौज एस्टाब्लीशमेंट होते नौसुसी कॉपर प्लेट देखिले आम पल्लवी को हरेले किंतु सी डिफीट होते क्या द्वारा पुलकेशिन टू द्वारा डिफीट होते पुलकेशिन टू द्वारा डिफीट होते पुलकेशिन टू पुणी किए वेस्टर्न चालुक्य हर्षवर्धन कौटी नॉर्थ इंडिया वेस्टर्न चालुक्य किए साउथर्न इंडिया रे तो देखो कौटी हरे थे नर्मदा नदी कूल हरेले तो से पुलकेशिन टू हर्षवर्धन को हरेले से टाइटल आडप्ट कले सकल उत्तर पथ नाथ सकल उत्तर पथ नाथ ओके तो किए ये टाइटल आडप्ट करते पुलकेशिन टू आडप्ट करते पुणी पुलकेशिन टू को आज जन हरेबे देखा डिस्कस करवा तो ये टाइम रे मुझे कौन हुएनसांग आसते जो लेखा अच्छी टेक्स्ट को सी यू की कह जाए सी यू की हुएनसांग केवे आसते 629 रु 644 जाए रही थे मानते 15 इयर्स से रही थे इंडिया रे तो अकाउंट अनुसार जदि आम देखा हर्षवर्धन कौन करते कनौज ग्रांड असेंबली आयोजन कर जो थे हिंदू बुद्धिस्ट जैन मान को से इनवाइट करते महायन बुद्धिजीम प्रचार करते बुद्धं जो गोटे गोल्डन स्टैचू एस्टाब्लीश करते निर्माण करते मेजर इवेंट सेमती
प्रयाग अलाहाबाद जो अच्छी सेथिरे सॉल्म फेस्टिवल गोटे करथले सेथिरे बुध सन शिव एमानको पूजा करथले तो एटा सब पांच वर्ष थे हुए सॉल्म फेस्टिवल प्रयाग रे मन रख कौन करथले प्रयागराज रे प्रयाग रे महामोक्ष परिषद भी से बसौथले तो ए सब जिनस हर्षवर्धन करथले हर्षवर्धन खाली ए सब जिनस करनथले हर्षवर्धन आउ कौन कौन करथले ना से फ्लूट प्लेयर भी जन फ्लूट प्लेयर सी बहुत सारा जिन लिखी भी थे क्वेश्चन आसाला तुम लास्ट इयर या पूर्व इयर प्रियदर्शिका लिखी थे रत्नावली लिखी थे ये दिटा है ड्रामा ओके दिस टू आर ड्रामा आउ नागनंद जो थी नागनंद नागनंद वाज द वाज अबाउट जिमूत बाहन ओके जिमूत बाहन जन बोधिसत्व से बोधिसत्व विषय गोटे लिखाई ओके तो ये सब जिनस से लिखी थे मन रख प्रियदर्शिका नत्नावली आउ नागनंद तापरे टी सांग आसते ये भुवन सांग ये सब जिनस कहले ठीक अच्छे टी सांग आसले के आसले 670 सी रे आसले तो नालंदा मोनास्ट्री से आसिकी पहुंचले ओके एटा गोटे मन रख टी सांग टाइम आसते तापरे बाण भट्ट कोर्ट पॉइंट तो बाण भट्ट कौन लिखते हर्ष चरित लिखते ओके तापरे हर्ष चरित आउ प्रभाती परिणय एटा भी लिखते पार्वती परिणय ओके पार्वती परिणय ये दिटा बुक से लिखते तापरे बाण भट्ट को रखी थे आठ आम देखले भर्तृहरि जन स्कॉलर थे भी कोर्ट रे रखुले आज जन मातंग दिवाकर ये भी कोर्ट रे थे ओके तो ये जो भर्तृहरि लिखी थे कौन भक पद्य बोली गोटे बुक लिखी थे नेक्स्ट है कौन एडमिनिस्ट्रेशन हर्षवर्धन एडमिनिस्ट्रेशन आम देखी थे कौन ना गुप्त टाइम टाइम रे सिस्टम वाज डिसेंट्रलाइज हमारे स्टार्ट होता तो ये पुणी फर्दर मोर फ्यूडल होगा मोर डिसेंट्रलाइज होता हर्षवर्धन टाइम रे मिलिट्री कैंप मानक जो मानते रोते स्कंद स्कंदहर जो अच्छी मिलिट्री कैंप मान सब एस्टाब्लिशमेंट करते ओके स्कंदहर ना कौन गोटे कहु तुम चेक कर एक्जाक्ट वार्ड को लैंड ग्रांट दिखाला टाइम लैंड ग्रांट चार टाइप रोक मान को दिखाला किंग को दिया जाउथला स्कॉलर मान को दिया जाउथला तापरे पब्लिक सर्वेंट मान को दिया जाउथला आउ रिलीजियस पर्पज रे दिया जाउथला तीनी थरो तांकरो काम होउथला आमे जेमति फर्स्ट हाफ जाउ छे ऑफिस को तापरे खाई दउ छे तापरे सेकंड हाफ करछु ना नै सेमति तीनटा टाइम तांकरो ऑफिस तीन डे को तीनटा पार्ट रे डिवाइड करथले छे तापरे तांको टाइम रे लॉ एंड ऑर्डर बहुत माने स्ट्रांग नथला माने चोर हो चोरी होता से तुम देख ये जो हुएन सांग कहते हैं बहुत सारा चोरी किसी जिन निज जिन भी चोरी होता सोसाइटी जो एडमिनिस्ट्रेशन कह दबदबा रही ब्राह्मीण मान रोला क्षत्रिय मान दबदबा रही ना मानते ब्राह्मीण क्षत्रिय मान सिंपल लाइफ सिंपल लाइफ जीवते बट मान बेस हाई फाइ लाइफ किए जीवते नोबेल और प्रीस्ट मान जीवते ओके तापरे तांकरो एग्रीकल्चर सिस्टम में इंप्रूव हेतला आउ अनटचेबिलिटी एग्जिस्ट थिला आउ राजा को कोन कह जाउथला सर्वपल्ली पति कह जाउथला सर्वपल्ली पति तेमति एकी आमे देखिले कोन ना हर्षवर्धन को विषय जानिया पे ट्राई करले आउ एई सब जिंस आमे जानले ओके हर्षवर्धन को विषय एतिकी जानले सफिशिएंट तापरे आमे देखले नॉर्दर्न पार्ट रे देखले 6 रु 750 सदर्न इंडिया रे आमे देखिबा सदर्न इंडिया रे पुणी आमे देखिबा तारो इवोल्यूशन को देखो 200 रु 300 बीसी सी जो थिला 200 बीसी 300 सी 500 वर्ष आमे पढ़थले जो गाली गोला गाली सेति सातवाहन आ संगमेज थिला ना नै सातवाहन एज संगमेज संगमेज रे चेर चळ पांडव ए सब थिला सेही टाइम रे बुद्धिजिम प्रिवेलेंट थिला आ प्राकृत लैंग्वेज प्रिवेलेंट थिला
350 CE कौन है ना किसी अलग सब किंगडम आसे चालुक्य मैंने आसे ओके चालुक्य तो चालुक्य जो डिफरेंट डिफरेंट चालुक्य मानते चालुक्य मानते जदि देखा कतरे टाइप चालुक्य थे वेस्टर्न चालुक्य थे चालुक्य अफ लता जो मैंने गुजरात पकापाखि रोला चालुक्य अफ लता कहला चालुक्य अफ वेस्टर्न जो तार कैप्टेन थी बादामी कर्णाटक जोटा चालुक्य ईस्टर्न भी थे भेंगी आमर आंध्र प्रदेश पाखापाखि चालुक्य रे गोटे पांड्य रे मदुराई पांड्य जो तल पार्टा तापरे कांचीर पल्लव मान रही रे तो यही समस्त पढ़ा ये जो फ्रेश पार्ट जो रहा तो कभर कर बट ये पार्ट टाक कभर करना जिनस देखा तो बुद्धिजिम से प्रिभेलेंट थी बट सदर्ण इंडिया 300 to 750 भितर ब्राह्मणिजिम आसला सांस्कृत ये आसला तो कौन कौन चेंज आसला जापार ओके तो से जिन पी पछक जीव प्री हिस्टोरिक एज मेगालिथिक संगम एज सातवाहन भकटक चालुक्य बादामी 200 वर्ष चालुक्य मान शासन तो चालुक्य मुझे कही वेस्टर्न पार्ट रे लता तार फाउंडर थे निम्बर्क ये मन रख वेस्टर्न लतार फाउंडर किए वेस्टर्न चालुक्य जार कैपिटल लता से तार फाउंडर है निम्बर्क गुजरात पाखापाखी तेल ईस्टर्न को आस ईस्टर्न जब देखो ईस्टर्न रे भेंगी है कैपिटल किंग थे विष्णुवर्धन से फाउंडर जो चल राजा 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 डिफिट करते आउ रहिले नाही माने डिक्लाइन हो लता भी एमती तार से बहुत छोट थिला तेणु एम विषय में डिटेल पढ़ाया दरकार नहीं तुम्हें देखो बुक पढ़ले तुम डरी जीव से सब जिन देखने कि दरकार ही ना आमर इम्पोर्टेन्ट कौन ना वेस्टर्न चालुक्य तो वेस्टर्न चालुक्य हेडक्वार्टर कौटी बातापी बातापी कौटी कर्णाटक तो एमने कौ मानक विषय जब देखा चालुक्य मानकर मेजर कंपटीटर किए थे पल्लव ऑफ कांची यही चैप्टर पढ़ला पर देखा पल्लव मानक विषय जाना तो एमने ब्राह्मिनिकल इन ओरिजिन ब्राह्मीन ब्राह्मिनिकल ओरिजिन ब्राह्मीन बोली से क्लेम करते से हरिपुत्र भी कहला तो किंग मानक आगे देखा देख फुलकेशिन वन है फाउंडर ऑफ वेस्टर्न चालुक्य कीर्तिवर्मन ओके कीर्तिवर्मन सबुठ इम्पोर्टेन्ट किंग पुलकेशिन टू तो कीर्ति बर्मन पर मंगल देश मंगलेश देन पुलकेशिन टू टाइम पीरियड को मन रख 610 to 642 CE मोस्ट पावरफुल रूलर थे आर जमी आम देखी कौन जो समुद्रगुप्त समुद्रगुप्त किए थे कोट पोएट जो अलाहाबाद लिखी थे तो रविकृति रविकृति फुलकेशिन टू रोएट थे कोट पोएट थे ओके तो सी आईहल इनस्क्रिप्शन लिखी थे सिमिलैरिटी अच्छी ना नहीं आईहल इनस्क्रिप्शन किए लिखी थे रविकृति लिखी थे जे कि कोट पोएट ऑफ पुलकेशिन टू तापरे हर्षवर्धन को से डिफीट करते हम पढ़ते टी आगु हर्षवर्धन पढ़ला बेलू डिफिटेड हर्षवर्धन इन बैंक ऑफ नर्मदा पर्सियन किंग कुसरो से गोटे एम्बेसी पठे इम्पोर्टेन्ट नुह जस्ट लिखाई हुएनसांग विजिट करते टाइम आम देखी हुएनसांग के 629 पाखापाखी आसते तो हुएनसांग यांको किंगडम को भी विजिट करते तो आम जो पढ़ा देख पुलकेशिन कौन करते पल्लव मान को हर मान पल्लव मान को फास्ट से कौन कले ना ये चालुक्य चालुक्य तो पल्लव मान पल्लव मान कौन थे मेजर अपोनेंट थे तो पल्लव मान भितर जो देखा महेन्द्र वर्मन कुश महेन्द्र वर्मन को सी हर ओके महेन्द्र वर्मन को हर किए पुलकेशिन टू किंतु पुलकेशिन टू को हर किए नरसिंह वर्मन ओके तो एमती है कि नरसिंह वर्मन बा पल्लव माने कौन कले पल्लव माने जो नरसिंह वर्मन जो पुलकेशिन टू को हरेले से कौन क्लेम कले बातापी कंडा ओके बातापी कंडा गोटे टाइटल तो बातापी कंडा टाइटल आडप्ट कले आफ्टर डिफिटिंग पुलकेशिन टू किए आडप्ट कले नरसिंह वर्मन महेन्द्र वर्मन हारी जाइए
तो नरसिंह वर्मन जो हारी जीति गले पुलकेशिन से जो झगड़ा लगुला 13 वर्ष से रखिले पल्लव मान कंट्रोल वेस्टर्न कैपिटल जो वेस्टर्न चालुक्य कैपिटल बातापी अंडर 13 वर्ष रहा पुणी अलग सब किंग आसिले एमती रहा तो पुलकेशिन टू पर देख एते इम्पोर्टेंट किंग नुह मान सब राज विक्रमादित्य 1 विक्रमादित्य 2 विक्रमादित्य कौन गोटे अच्छी विनयदित्य 2 टेम्पल बिल्डिंग करते विक्रमादित्य 2 पुणी आउ थे जो कैपिटल जो थी 13 ईयर पर पुणी आउ थे रिगेन कले ओके तंडाई मंडलम जो थी पल्लव मान से कैप्चर कले कीर्ति वर्मन फास्ट रूलर लास्ट रूलर थे कह वेस्टर्न चालुक्य मान से राष्ट्रकूट मान को डिफीट करते राष्ट्रकूट किंग दांती दुर्ग को डिफीट करते राष्ट्रकूट आम ट्राइब बाय ट्राइब स्ट्रगल देखा तो सांगे सांगे आम देखा कौन ना वेस्टर्न चालुक्य कौन कौन सब कंट्रीब्यूशन था आर्किटेक्चर कौन थी टेम्पल बिल्डिंग तुम्हें देखी थो नगर स्टाइल आम देखी गुप्त पीरियड ये देखा द्राविड स्टाइल कौटी पल्लव मान द्राविड स्टाइल करते ओके पल्लव सबसिक्वेन्टली चल द्राविड किंतु एमाने कौन करते बेसर स्टाइल जोटा कि मिक्स था मान नगर आउ द्राविड मिक्स कौन बेसर स्टाइल तो बेसर स्टाइल एमाने करते मन रख चालुक्य मैंने तापरे सेमाने को स्टोन यूज करते रेडिस गोल्डन सैंड स्टोन यूज करते तापरे आउ गोटे जिन कहली देख बेसर स्टाइल भी करते कंट्रीब्यूशन थी हईसल स्टाइल भी कंट्रीब्यूशन थी जोटा कि 13th century र तो एग्जांपल से देख देखो तांकर जो तांकर टाइम पीरियड रे डिफरेंट फेज माने टेम्पल रो फेज आसला माने कौन कौन फेज देखो फर्स्ट फेज रे कौन है केव टेम्पल है आईहोल टेम्पल तुम देख केव टेम्पल फेज टू रे कौन आसला लॉर्ड माने फेज टू टेम्पल जो टिके मिडिल पार्ट रहा मैंने स्ट्रक्चरल टेम्पल के आसला फेज थर्ड रे आसला तो ये मिडिल ट्रांजिशन पीरियड था जोटा कि लॉर्ड कॉर्न टेम्पल तुम कह एग्जांपल दे पार थर्ड टेम्पल देख पता दकाल जो अच्छे स्ट्रक्चरल टेम्पल लॉर्डकॉर्न भी कहीपर पता दकाल भी कहीपर तो पीरियड रे मैं फेज थी टेम्पल रिबिल्डिंग एक्टिविटी फेज चल ओके तो एमती है डिस्कस कले कौन ना चालुक्य मान विषय डिस्कस कले मुझे जिनस कौन दैट इज सफिसीयंट आई पढ़ा तुमको दरकार नहीं ओके तेनाली चालुक्य विषय तुम्हें जब मन रख दैट इज सफिसीयंट नेक्स्ट आम देखा पल्लव ओके पल्लव ऑफ कांची पल्लव मान कैपिटल कौन थी कांची तो बैकग्राउंड को जीवा पल्लव मैंने केमती आसे सातवाहन को पुणी रिप्लेस कले किए इक्ष्वाकु डायनेस्टी मुझे कथा कहूँगी ना कौन ना सातवाहन पर भकटक आसे किपटे जो ट्राइब थे लोकाल ट्राइब थे इक्ष्वाकु ओके इक्ष्वाकु पर किए किए क्लेम कले पल्लव मैंने आसे ओके पल्लव मैंने आसे तो ये जिनसा कौट लिखाई नागार्जुन कंडा कपर प्लेट इनस्क्रिप्शन नागार्जुन कंडार पाइब आरती कटारे पाइब ये दुटा जगार कपर प्लेट इनस्क्रिप्शन तुम्हें पाइब इमर डाटा तो पल्लव मान को क्रिपर बोली कहुए क्रिपर तांडी बोली कहुए कौन ना से रबर ता मान कौन रबर चोर उड़ा थे सब पल्लव मान चोर उड़ा थे सो तर जो एरिया था तांकर एरिया को तंडाई मंडलम कह जाए ओके तंडाई मंडलम ये आम देखी थे कौन तंडाई मंडलम को कैप्चर किए करते विक्रमादित्य 2 ना नहीं तो से जिनसा रिलेट कर पल्लव मान कैपिटल कांची थी समस्त जाच देख डायरेक्टली डिफरेन्ट किंग मान को देख फास्ट किंग थे सिंह विष्णु जो थे से फाउंडेसन एस्टाब्लीश करते पल्लव मान 6th century कैपिटल सेटअप कले कैपिटल कांची सेटअप कले से टाइटल अडॉप्ट करते अवनी सिंह मान कौन लायन ऑफ द अर्थ लायन ऑफ द अर्थ महेंद्र वर्मन 1 आसले सिंह विष्णु परे से पुलकेशिन को डिफीट कले डिफीटेड बाय पुलकेशिन हमें देखते डिफीटेड बाय पुलकेशिन फास्ट डिफीट होते ना नहीं आउ महेंद्र वर्मन जब देखिए से आर्ट्रे कंट्रीब्यूशन अच्छी म्यूजिशियन भी थे आर्ट्रे मैंने से देख केव टेम्पल महाबलीपुरम एस्टाब्लीश करते ओके महाबलीपुरम गोटे केव टेम्पल एस्टाब्लीश करते से जैनिजिम रु कनवर्ट होते सैबिजिम अपार बोली जन स्कॉलर थे सैबिजिम स्कॉलर तो सी कनवर्ट करते क्या
महेन्द्र बर्मन वन को जैनिज्म रु शैविज्म को कन्वर्ट करते। तापरे नरसिंह बर्मन वन, नरसिंह बर्मन वन जो अच्छा 630 रु 668 पुलकेशिन टू को डिफीट कले, बादामी को कैप्चर कले, आउ मामलापुरम जो थिले, मामलापुरम जो थिला सेटा पर्टिकुलरली तांको ना रे करा गला। ओके मामलापुरम, मामलापुरम माने तांको मामला बोली कहा जाउतला। ओके आउ ए जो महाबलीपुरम जो कहा जाउची, महाबलीपुरम को मामलापुरम कहा जाए। ओके नरसिंह को मामला बोली कहा जाए, सेति पई तांको ना रे महाबलीपुरम को मामलापुरम कहा गला। ताले तुम्हें कौन जान लो, फास्ट जिनस होगा केम टेम्पल महाबलीपुरम किए करते महेन्द्र बर्मन करते, नरसिंह बर्मन वन कौन कले महाबलीपुरम रथ कले। महेन्द्र बर्मन टू आसिले जी कि सेमती किसी सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन तंकर नथिला, तंकर टाइटल थिला परमेश बर्मन, छाड़ ताको स्किप कर। देन नरसिंह बर्मन, नरसिंह बर्मन वन, नरसिंह बर्मन टू सी कौन करते कैलाशनाथ टेम्पल कंस्ट्रक्ट करते, मोनोलिथिक टेम्पल जो कैलाशनाथ टेम्पल। तापरे सौर टेम्पल एट महाबलीपुरम, सौर टेम्पल महाबलीपुरम से करते, महाबलीपुरम को कौन कहुए मामलापुरम कहुए। तेणु सौर टेम्पल किए करते आउ रथ किए करते से जिनसा मन रख। लास्ट रूलर एमती डिफरेंट डिफरेंट रूलर थे कि लास्ट देख अपराजित बोली जन रूलर थे जी कि लास्ट रूलर अफ पल्लव थे। 893 सी रे पल्लव मान को ओवरथ्रोन कले किए चोल किंग आदित्य वन। तो किंग मान विषय जान लो कौन कौन सब किए कौन करते। देख कंट्रीब्यूशन पल्लव मान कंट्रीब्यूशन आम जमी चालुक्य मान कंट्रीब्यूशन देखले, ये आम देख पल्लव मान कंट्रीब्यूशन देख द्राविडियन स्टाइल अफ टेम्पल आर्किटेक्चर कंट्रीब्यूशन रहा ठीक अच्छे। तापरे मेजर कंट्रीब्यूशन तांकर मामलापुरम को लेकिन करते, मामलापुरम को लेकिन डेवलपमेंट करते देख जन रथ कला, महाबलीपुरम देख केव टेम्पल करते आउे रथ टेम्पल कले, कैलास टेम्पल कले ना नहीं सोर टेम्पल कले। तो जो डेवलपमेंट होता गोटे कौन बहुत बड़ जगह कन्वर्ट हो गला ना नहीं। तो मामलापुरम को पल्लव मान कंट्रीब्यूशन करते। आउ जो एलोरा, एलोरा को किए कंट्रीब्यूशन करते चालुक्य आउ राष्ट्रकूट, चालुक्य आउ राष्ट्रकूट। अजंता को किए कंट्रीब्यूशन करते भकटक मान करते। क्वेश्चन आसो जो अजंता को किए पैट्रोनाइज करते, मामलापुरम को किए पैट्रोनाइज करते, एलोरा को किए पैट्रोनाइज करते। सो तुम देख एलोरा रे तो टोटल 34 केव अच्छी, मन रख अजंता जो केव अच्छी, अजंतार जो केव अच्छी दैट इज ओनली एसोसिएटेड विथ कौन बुद्धिजिम, से ब्राह्मीण जिम नहीं कि जैन जिम नहीं खाली बुद्धिजिम अच्छे। से बुद्ध जिते सब फर्म अच्छी बोधिसत्व मान फर्म अच्छे सब तुम से पाइब, बट एलोरा रे ब्राह्मीणिज्म भी पाइब, बुद्धिज्म भी पाइब, जैनिज्म भी पाइब। टोटल 34 केव रु ब्राह्मणिकल केव है 17 एलोरा रे, बुद्धिज्म केव है 12, जैन केव है 5। सो एलोरा रे तुम देख एग्जांपल कैलाशनाथ टेम्पल तुम पाइब, तापरे महिषासुर वध रावण गंगा ये सब फिगर तुम पाइब। ये जब तुम देख अजंतार बेसिकाली कौन देख बुद्ध स्कल्पचर देख यक्षी मान देख बोधिसत्व मान अवलिकेत, अवलिकेतर जो अच्छी पद्मपाणी जो आम कौचे फिगर देख फिगर देख। पल्लवरे कौन देख डिसेंट अफ गंगा, ये यूपीएससी रे क्वेश्चन था डिसेंट अफ गंगा, डिसेंट अफ गंगा मान कौन भगीरथ पेनांस अर्जुन पेनांस क्या पिक्चर ना तुम निजे सर्च कर डिसेंट ऑफ गंगा कौन टाइम क्या कृष्ण मंडप भी से मामलापुरम तुम देखा पाइब। तो यही सब है कौन कंट्रीब्यूशन ऑफ मामलापुरम कंट्रीब्यूशन ऑफ पल्लव। सब्सिक्वेंटली से टाइम पीरियड मैंने पांड्य ऑफ मदुरई जो मैंने जी देखा से सब पल्लव मान सहित युद्ध करते मदुरई, मदुरई आरुनेल भाई तमिलनाडु इंपोर्टेंट सेंटर थी किंग सब थे कदुंगन मारु मारुवर्मन इंपोर्टेंट किंग थे किए राजसीमा। मारुवर्मन कौन करते ना कालभद्र रूल इंपोर्टेंट रूल रूलर थे एंड करते राजसीमा कौन करते पल्लव मान को डिफीट करते। ओके से राजसीमा को कौन कहा जाए पल्लव भंजन कहा जाए। ओके
पल्लव मानको डिफीट कर किए करते पांड्य अफ मदुराई किए राजसिंह तो एगेन से पांड्य मानको कैप्चर किए कले चल बुझीगला तो आम देखने कौन पल्लव मान को पढ़ले आ चालुक्य मान को पढ़ले चालुक्य मान को भी चल नहींगले पल्लव मानक भी ये कौन देखले चल आदित्य वन नहींगले इटी पांड्य मानक भी चल नहींगले तेणु सबसिक्वेंटली कौन हम ना चल स्टार्ट हम चलटा आम पढ़वे पुणी आम कौन करवा ना उपर को जी नदन पार्ट को जी नदन पार्ट को आज पढ़ी कम्प्लीट करवा तो यही पेज है आज लास्ट ओके तो नेक्स्ट चैप्टर कौन कही पार पीरियड फ्रॉम 750 टू 1000 सीई नॉर्दर्न इंडिया ताकू कौन कहा जाए ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल कौन पे ना तीन टा किंगडम बढ़ेला देख जो हिसाब से पोजिशन से हिसाब से ही मुझे रखी ईस्टर्न साइड रे पाल मान थे बेंगल वेस्ट बेंगल जो पार्टा वेस्टर्न साइड रे गुर्जर प्रतिहार मान थे नॉर्दर्न पार्ट रे राष्ट्रकूट मान थे ओके तो फास्ट आम देखा गुर्जर मान विषय देखा गुर्जर प्रतिहार से बेसिकली कौन थे ना से फाइटर बा पास्टोरलिस्ट थे ओके पास्टोरलिस्ट थे से माने कहा ठू इंस्पिरेशन पाउथले एपिक हीरो लक्ष्मण लक्ष्मण माने राम लक्ष्मण जोटा सो राम को जगुले कि नहीं सो डोर कीपर अफ राम हिसाब से सी रखुले तेणु कौन कहते गुर्जर प्रतिहार सो तर इम्पोर्टेन्ट किंग सब कौन कौन देखा किंग सब थे नागभट्ट वन भत्स राजा नागभट्ट टू भज वन कि मिहर भज महेन्द्र पाल महिपाल राज्यपाल यशपाल मन रख जो किंग मैंने सब डिफरेन्ट किंग सब अच्छा पाल किंग अच्छा राष्ट्रकूट किंग अच्छा गुर्जर प्रतिहार किंग अच्छा से मैंने गोटे जिनस को लेकिन ही स्ट्रगल करते कौन कौन कनौज को अख्तियार करने कनौज को अख्तियार करने से नागभट्ट कौन कर देख नागभट्ट ध्रुव को डिफीट कले ध्रुव किए ध्रुव आम ये देखीजे किए ध्रुव है ये ध्रुव किए राष्ट्रकूटर कि ठीक अच्छे ध्रुव को सी डिफीट कले आरब इनवेशन को आरब मान इनवेट करपटू वेस्टर्न पार्टी मैंने थे माने आरब मैंने आसुले तो आरब इनवेशन को चेक करते मैंने पशिया दौन तापर भट्स राजा आसे भट्स राजा कौन कले धर्मपाल को से हरदेले ओके धर्मपाल को हरदेले किंतु ध्रुव टू हारीगले कौथिपी कनौज को अख्तियार करने तो भ्रष्ट राजा देख लमी किसी किसी कंट्रीब्यूशन ना खाली झगड़ा लगुले ओके नागभट्ट टू भट्स राजा पर नागभट्ट टू आसिले पुणी धर्मपाल को हरेले किंतु पुणी गोविंद थ्री टू सी हारीगले गोविंद थ्री पुणी कौटि अच्छा देख ये तो ना गोविंद थ्री किए गोविंद थ्री ये ना नहीं तो तुम्हें ओवरअल तुम देख ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल रे डोमिनेशन कह रहा गेस कर राष्ट्रकूट मानक डोमिनेशन रोला राष्ट्रकूट मैंने जितुले ना नहीं से राष्ट्रकूट मानक विषय पढ़ा देख लिखाई डोमिनेशन सब राष्ट्रकूट मानक डोमिनेशन था विथ रेस्पेक्ट टू पाल एंड प्रतिहार ओके भज बा मिहिर भज ये देख गोटे जिनस लिखाई मिहिर भज टाइम पीरियड आदि बराह बोली कहुए आदि बराह बोली कहुए आउ कौन पे कह जाए ना कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन गोटे थी बराह कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन से गोटे मिलिट्री कैंप से एस्टाब्लीश करते लिखाई थी से जिनस अच्छी आउ किसी ना महेन्द्र पाल तापर है किंग से कौन कले ना ये कौन कले ना महाराज धीराज अफ आर्यवर्त से टाइटल आडप्ट कले किए महाराज धीराज अफ आर्यवर्त महाराज धीराज अफ आर्यवर्त मान कौन आर्यवर्त मान नॉर्दर्न इंडिया महाराज धीराज किए महेन्द्र पाल बोली से क्लेम कले तुम सब किंग को भूली जीव गुर्जर प्रतिहार मानक सब किंग को भूली जीव कि ये किंग को भूल कौन पे ना ये टाइम से राजशेखर बोली जन इम्पोर्टेन्ट पोएट कोर्ट में रखी थे कर्म पूजारी नाम एटा कौन लिखाई देखो भूल लिखाई
सर कर्पूर मंजरी कौन कौन कर्पूर मंजरी हाँ कर्पूर मंजरी ओके तो कर्पूर मंजरी तुम लिखो ये आउ काव्य मीमांसा काव्य मीमांसा तो ये बहुत बढ़िया बढ़िया मैंने पोएम गुड़ा काव्य मीमांसा मैंने गुड़ा वाने पोएट तो बहुत आउ किछि किछि लिखि छथि किंतु ए दिटा ना इंपोर्टेंट तो एति पई तांको मन रखियो कहा कहार कोर्ट रे किए थिले राजशेखर कहार कोर्ट रे थिले को किंग थिले से गुर्जर प्रतिहार किंग थिले महेंद्रपाल राजशेखर माने तुम जस्ट मन पकेबो गुजरात ओके गुर्जर रो गुजरात को मन पकेबो तापर राज्यपाल महिपाल यशपाल माने तांकर संग किछि कंट्रीब्यूशन नाही ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल आम देखा टी आगे बट गुर्जर प्रतिहार मैंने कौन पे फेमस थे ना ओपन पवेलियन टेम्पल करते कंट्रीब्यूशन तुम खजुराहो देखा पाइब तुम जो चाकरी कर खजुराहो बुली बुलिक तुम देख कौटा खोज गुर्जर प्रतिहार डायनेस्ट किंग मैंने कौटा कौटा करके सेकेंड आम देखा पाल पाल जो ईस्टर्न पार्ट्रे ईस्टर्न पार्ट्रे गोडो किंग शशांक तांकर डेथ हला केते 637 सी रे तांकर डेथ हला तापरे पाळो पाळो किंग माने आसले गोपाळ गोपाळ से फाउंडर थिले 750 सी रे फाउंडर हेले फाउंडर हेला परे सेमति किछ तांकर कंट्रीब्यूशन नाही तमे जदि कंट्रीब्यूशन अछि बुक रे तमे ऐड करिवो मु बेसी टाइम पाइनि से प्रेम ऐड करनी मे बी गोटे दिटा इंपोर्टेंट पॉइंट थाई परे तुम चेक करिवो गोपाळ ओके देन धर्मपाळ धर्मपाळ से कोन करथले दिटा मोनास्ट्री एस्टेब्लिश करथले विक्रमशिला मोनास्ट्री आउ समापुरी मोनास्ट्री तो एटा बहुत इंपोर्टेंट धर्मपाल परे देवपाल हेले देवपाल कौन करथले पांचटा विलेज से दान करथले नर्मदा मोनास्ट्री ओके आ वीरदेव बोली जने सिटी इंपोर्टेंट पर्सनालिटी थिले तमे देखिवो वीरदेव नालंदा मोनास्ट्री रो प्रेसिडेंट थिले तापरे मोहिपाल आउ रामपाल जी की लास्ट रूलर थिले पाल मानकर कंट्रीब्यूशन जदि आमे देखिवा बुद्धिजीम महायान फिलोसफी से बिलीव करते अपार्ट फ्रम दैट तांत्रिक स्कूल भी से फोकस करते पाल मैंने कौन सब कंट्रीब्यूशन करते ना पाल मानकर एज को पाल मानकर एज को गोल्डन इरा ऑफ बंगाल हिस्ट्री कह जाए गोल्डन इरा ऑफ हिस्ट्री ऑफ बंगाल एलिफेंट कैबलरी बहुत फेमस था फर्स्ट टाइम पे बंगाल रे इस्लाम फर्स्ट अपीयर होता इंडिया रे बंगाल रे बंगाल रे फर्स्ट टाइम पे इस्लाम अपीयर होता कौटी पाल मान पीरियड सो पाल मान विषय जान लें सफिसीय देन राष्ट्रकूट टाइम पीरियड देखो 753 रु 975 माने हमें 1000 पर को हमें आज जाई परबा नहीं डायरेक्टली कोड जीवा राष्ट्रकूट पर काली हमें कौन करबा चोल मान विषय पढ़ेगा ओके चोल मान विषय पढ़ेगा मुझे क्वेश्चन देवी तुम्हें आंसर देवाई ट्राई कर तो राष्ट्रकूट माने एमर्ज केमती हेले राष्ट्रकूट माने एमर्जेन्स जदि आम देखा से माने चालुक्य किंग मानकर फ्यूडोटरी थी चालुक्य किंग मानकर फ्यूडोटरी थी दांती दुर्ग तुम रिलेट करतापर राष्ट्रकूट माने कौन चीफ ऑफ ए राष्ट्र चीफ ऑफ ए राष्ट्र तांकर कैपिटल कौन थी मान्यखेत मान्यखेत वाज द कैपिटल मान्यखेत सोलापुर पाखे अच्छी तुम चेक कर सोलापुर कौटी तापरे देखो इंपोर्टेंट किंग है दांती दुर्ग है फाउंडर मन रख देन कृष्ण वन कौन करते ना से रॉक कट मोनोलिथिक टेम्पल से करते कैलाश टेम्पल ओके आम जो देखी कौन एलोरा किए किए कंट्रीब्यूट कर किए कहपर एलोरा किए किए कंट्रीब्यूट कर राष्ट्रकूट जो देखे राष्ट्रकूट से पचार कैलाश टेम्पल से करते रॉक कट मोनोलिथिक गोटे पत्थर से रॉक कट टेम्पल करते ध्रुव आसले ध्रुव को जदि देखा सी धर्मपाल को डिफीट करते आम देखते टी आगु धर्मपाल को डिफीट करते तापरे नागभट्ट को भी डिफीट करते गोविंद थ्री भी किसी डिफीट करते बट लिखनी जस्ट खाली मन रख सजन इनस्क्रिप्शन
संजयन इनस्क्रिप्शन का को राजा विषय अछि गोविंदत्री विषय अछि तापरे अमोघ वर्ष बहुत इंपोर्टेंट किंग कोन पे मु जेमति तुम मानु कहितली ओडा भूलिबनी ना ओडा भूलिबनी कहितली तुम मानु एठी धर्मपाल को महेन्द्रपाल को भूलिबनी सेमति यांको भूलिबनी का को अमोघ वर्ष को भूलिबनी कोन पे ना सी कोन करथले से टाइटल अडॉप्ट करथले कविराज माग ओके कविराज माग टाइटल अडॉप्ट करथले आउ कविराज माग कोन कविराज माग टाइटल नो कविराज माग उठे बुक जोटे की इयरलीस्ट कनाडा पोएम ओके कनाडा रो इयरलीस्ट पोएम हला कविराज माग तो ये पोएट हिसाब रे लिखितले अब मॉडर्न मान्यखेत यार कैपिटल कोन मान्यखेत मॉडर्न मान्यखेत को से एस्टैब्लिश करथले के अमोघ वर्ष सेमति इंद्र थ्री आसले तापर कृष्णा थ्री आसले एमति की तांकर कंप्लीट हे गला किंतु तांकर कंट्रीब्यूशन जदि हम देखिबा तीनटा जक धर्म को से माने मानुथले वैष्णविजिम जैनिजिम शैविजिम को से माने मानुथले हां आउ अमोघ वर्ष बिषय मु भूली बनी कोन पे कहली ना से क्लेम करथले कोन ही वाज कॉल्ड एज अशोक ऑफ साउथ ओके अशोक ऑफ साउथ के अमोघ वर्ष ए फॉर अशोक अमोघ फॉर ए तो मन रखि परिवो अशोक ऑफ साउथ इज अमोघ वर्ष तापर तांगर कंट्रीब्यूशन मु जेमती कहली वैष्णविजिम शैविजिम जैनिजिम समस्त को माने ये करथले माने पैटर्नाइज करथले रॉक कट टेंपल एलोरे रे तांगर कंट्रीब्यूशन रहछि ओके स्वयं बाहुबली जने पर्सनालिटी ले ताको देखिबो छि किए एमते है कि आमे देखिले कोन ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल को देखिले आउ तांगर डिफरेंट सो पावर स्ट्रगल को आमे बुझे पे ट्राई करले पावर स्ट्रगल एते इंपोर्टेंट नो बट किए कोन करथले सेटा इंपोर्टेंट ओके तो एमते है कि आमे ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल को कंप्लीट करले तो काली आमे डिस्कस करबा चोल मानक विषय पढिबा जदि टाइम हो सातवाहन पार्ट रे कवर करबा आ संगम पार्ट को कवर करबा किंतु मु तो मानको क्वेश्चन किछ देबी से क्वेश्चन पचारीबी से क्वेश्चन रो माने रिवीजन काली दिन टाला रिवीजन पे पर दिन कोन एग्जाम देबो तुमी पर दिन जो 50 टा क्वेश्चन पढिबो 40 टा क्वेश्चन तमरो ए जति पढाला सेतु पढिबो प्लस 10 टा क्वेश्चन करंट अफेयर पढिबो तो करंट अफेयर तुम्हें पढ़ी छ समस्त तो करंट अफेयर आज्ञा सर करंट अफेयर पढ़ु था करंट अफेयर हमें ए जो डे वाइज गुडा पढ़ु था तो तुम्हें तो जानि पर जोडा मु दउ छी सोडा सिलेक्टिव माने जोडा दरकार नै सेटा मु कोन कर छी डिलीट कर दउ छी जोडा इंपोर्टेंट तुमको सेतरे मिलु छी पीडीएफ त से गुडा को मन रख आ सब गुडा को मन रखिया दरकार नै जतो जनवरी मंथ आसीबो ताको स्पेशली मन रखबो अक्टोबर मास रो करंट अफेयर आज हम पढ़ले सब खाली आज परदन सेमती नवंबर आउ तीन दिन जत हम स्टार्ट हो नेक्स्ट वीक त नो नेक्स्ट पेज रे मेडिवल सहित ताको पढ़िबो डिसेंबर भी सेमती सरी जइबो तापर एक्चुअली करंट अफेयर पार्ट इंपोर्टेंट पार्ट स्टार्ट हो किंतु एगुडा भी इंपोर्टेंट कोन पे ना एगुडा सब हम जो गुडा करू छे आइदर मिलिट्री रिलेटेड डिफेंस को नेकी अछि किमा नेशनल को नेकी अछि इंटरनेशनल को नेकी अछि आउ अवार्ड ऑनर्स को नेकी अछि सेई पार्ट गुडा सब इंपोर्टेंट ए अक्टोबर नवंबर डिसेंबर लास्ट ईयर तुम्हारा क्वेश्चन आसला केबे अक्टोबर एग्जाम हितला अगस्त एग्जाम हितला किछि किछि क्वेश्चन तुम्हारा 12 मास कते 12 मास हले जुलाई 20 मार्च रो भी क्वेश्चन आसला तनो एटलीस्ट गोटे वर्ष तुमको पढेबे पडिबो करंट अफेयर ओके तो आज पे एतिकी आउ कार किसी डाउट जो दिन नहीं ताले आज पे थी ओके थैंक यू ऑल ऑफ यू गुड नाइट थैंक यू सर थैंक यू सर गुड नाइट सर गुड नाइट